Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. So very good afternoon, my dear aspirants. I'm Dheeraj and I welcome you all in the testbook.com and I'm here to provide you the best I have, right? So Bachcha Party, once again, I came back with another brand new session for the thermodynamics and we have done the one set for thermodynamics. That is, yesterday's set was of around 60 questions, right? So, but today's session will be definitely for 70 questions. Aaj hum 70 questions solve karenge yahan pe, theek hai? But before that, my dear, let me check that how many people have joined so I can see that. Jatindeep, hello, Rajat, most welcome, my dear. So, kuch logon ne join kar liya hai. So, Bachcha Party, those who have come live right now, they can do hit like, share, and you have to, my dear, share the video with your friends. Those who are preparing for the HPCL, HAL, RVNL, and Rajasthan JEE, right? So, Bachcha Party, sabhi ke saath milke share karna hai. Aur agar aap first time aaye is channel pe, to I want to let you know that just. I want to let you know that if you want to join HPCL live coaching, then you can explore the demo classes, which is available free of cost in the website as well as in the app, my dear. Kahan pe? Sirf textbook ki website aur textbook ki app mein milega, baaki kahin nahi milega. And supposed to be are interested, then my dear, you can enroll yourself by filling the application form ka link milega description mein. And my dear, jab bhi is batch ko le rahe honge, mera code use karna Dheeraj D, so that you can get additional 20% off. आपको 20% इंस्टेंट ऑफ मिल जाएगा इसमें, ओके बच्चा पार्टी. एंड वन मोर थिंग दैट आई वांट टू टेल यू कि अगर आप मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, माय डियर, यू कैन एक्सप्लोर द टेस्ट बुक पास जस्ट फॉर ₹299. मेगा सेल चल रहा है, यू आर गेटिंग दिस पास जस्ट फॉर ₹299. और एक चीज, 100+ कोर्सेज का एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट, 12,000+ मॉक टेस्ट, टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल, सब कुछ, वन पास, मल्टीपल कोर्सेज. सो बच्चा पार्टी, आई विल सजेस्ट दैट यू कैन एक्सप्लोर द मॉक टेस्ट व्हिच इज अवेलेबल. कुछ मॉक टेस्ट अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, सो दैट यू कैन चेक आउट द कंटेंट की, हाँ यार कंटेंट कैसा है, ठीक है. सो ये सब चीजें चेकआउट कहाँ कर सकते हो बेटा, टेस्ट बुक के ऐप पे या तो वेबसाइट पे. ऐप कहाँ मिलेगा, गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा. आप करंट अफेयर का भी आप देख सकते हो टेस्ट बुक का, जबकि काफी अच्छा चल रहा है, ट्रेंड कर रहा है गूगल प्ले स्टोर पे. सो बच्चा पार्टी, ये थे बहुत सारे ऑफर्स फॉर यू गाइज बाय द testbook.com. अब हम क्या करेंगे सर, हम एज यूजुअल नमस्ते सत श्री अकाल सभी को. बिल्कुल सही है जतिन दीप जी, सब कुछ होगा, डोंट वरी, बने रहिएगा, हर एक क्वेरी का आंसर करूंगा आपकी, साथ में बने रहिए बस, ठीक है. कोड अगर ₹299 वाले में लगा रहे हो, मैंने बोला है HPCL के कोई भी कोर्सेस, हाँ HPCL नहीं, कोई भी कोर्सेस, पास पे अप्लीकेबल नहीं होगा. अगर आप बोल रहे हो कि सर पास 299 का है, उस पर अप्लीकेबल करा दो, तो उस पर अप्लीकेबल नहीं हो सकता बेटा, ठीक है ना. हाँ, उस पर कोड नहीं लगेगा सहारे जी. हाँ, तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे. ए सिस्टम इज कंपोज ऑफ गैस, कंटेन अ सिलेंडर फिटेड विथ पिस्टन, द गैस एक्सपेंड फ्रॉम स्टेट वन विच फॉर विच E1 इज इक्वल टू 75, फॉर स्टेट टू विच हैव E2 इज इक्वल टू दिस मच ड्यूरिंग एक्सपेंशन, द गैस डज 60 किलो जूल ऑफ वर्क ऑन द सराउंडिंग ओके. The heat transfer to or from the system during process will be what, my dear? Bachcha Party, be fast. Jaldi batayenge. Haji. Yes, my dear. Please tell me what should be the answer for this one. Bachcha Party, bahut asaan hai, that you know ki del Q is equal to hota hai aapka DE plus DW. Correct. So, Bachcha Party, DQ minus DW. To kya ho jayega aapka? अगर इसको एक इस फॉर्म में लिख लें तो ये हो जाएगा बेटा DE के फॉर्म में. करेक्ट बच्चा पार्टी, यस नो. सो दैट इज नथिंग बट क्यू माइनस 60. अब कुछ लोग बोलेंगे सर यहाँ वर्क डन ऑन द सिस्टम, भाई ऑन द सिस्टम नहीं हुआ, ऑन द सराउंडिंग हुआ है, तो डेफिनेटली वी कैन टू 60. DE क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी, दैट इज E2 माइनस E1, तो -25 -75 आ जाएगा. बताओ क्यू कितना आएगा, -40, ये हो जाएगा -100 प्लस 60 -40, मतलब हीट रिजेक्ट हुआ है. क्या हुआ है, हीट रिजेक्ट हुआ है. वेरी गुड रजत सारे जी, हाँ HPCL में और बाकी इसमें लगा दो. राहुल जी आप पूछ रहे थे कहाँ है, हम यहाँ है, ठीक है. तो बच्चा पार्टी सभी को वंस अगेन एक बार राम राम सत श्री अकाल आदाब सलाम नमस्ते सभी को. पूरा परफेक्ट गैस मैच लिस्ट वन विद द लिस्ट टू, एक लिस्ट को दूसरे लिस्ट के साथ में मैच करना है, ठीक है. ये कोई भी कर लेगा,
ये कोई भी कर लेगा, ठीक है बच्चा पार्टी बताओ, अगर आप कर नहीं पा रहे हो उसका मतलब प्रिपरेशन गलत डायरेक्शन में। आइसोबैरिक थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट, बच्चा पार्टी बताएं इसका आंसर। क्या होगा? आइसोबैरिक थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट, दैट इज व्हाट माय डियर, 1/T। क्या होगा? 1/T तो होगा इसका, करेक्ट, वेरी गुड, राइट। आइसोथर्मल कंप्रेसिबिलिटी, आइसोथर्मल कंप्रेसिबिलिटी क्या होगा बेटा? 1/T, करेक्ट। सो इट शुड बी व्हाट माय डियर, बी का 5, ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट है, ऑप्शन नंबर 3। बिल्कुल जतिन दीप जी, बिल्कुल बने रहिए आप, बिल्कुल बिल्कुल कर देंगे, क्यों टेंशन ले रहे हैं आप, ठीक है, बिल्कुल टेंशन ना ले। नंबर 3 विल बी द करेक्ट ऑप्शन। क्या होगा इसका बच्चा पार्टी? सभी के सभी आंसर करो, आंसर्स नहीं आ रहे। राहुल जी का आ गया सचिन, सचिन जी फोर्थ नहीं होगा, थर्ड होगा। हाँ जी बच्चा, प्लीज बी फास्ट, जल्दी बताएंगे। परफेक्ट गैस के लिए बोल रहा है ये, ठीक है। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन बच्चा पार्टी। व्हाट विल बी द लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी एसोसिएटेड विद ट्रांसफर ऑफ 1000 किलोजूल ऑफ हीट फ्रॉम कॉन्स्टेंट टेम्परेचर सिस्टम 600 केल्विन टू अनदर 400 केल्विन व्हेन एनवायरमेंट टेम्परेचर इज 300 केल्विन। बच्चा पार्टी लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी मतलब हमसे क्या पूछ रहा है? इररिवर्सिबिलिटी, करेक्ट। लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी पूछ रहा है, मतलब हमसे इररिवर्सिबिलिटी पूछना चाह रहा है, राइट ना। सो बच्चा पार्टी क्या करोगे आप? 300 एज इट इज Q1, यस और नो माय डियर, यस और नो, यस और नो। Q2 ले लेंगे पहले, सॉरी पहले तो Q2 ले लेंगे ना, पहले Q2 अपॉन T2 माइनस Q1 अपॉन T1। सो बच्चा पार्टी ये हो जाएगा 300, Q2 कितना 1000 ही है, T2 कितना 400, माइनस ये कितना 1000, डिवाइडेड बाय कितना 600। आंसर बताएं, ये तो आप कई बार कर चुके हैं बच्चा पार्टी, ये आप कई बार कर चुके हैं, 249 आंसर आ जाएगा इसका, क्या आएगा 249, दैट इज ऑलमोस्ट 250 आंसर होगा, वेरी गुड, ओके। नया कुमार जी कर देंगे, क्या टेंशन ले रहे हैं आप? भाई है आपका, विच वन ऑफ द फॉलोइंग प्रोसेस इज एनर्जी इफिशियंट, 1 for कंप्रेशन ऑफ एयर, विच वन ऑफ द फॉलोइंग प्रोसेस इज एनर्जी इफिशियंट, 1 for कंप्रेशन ऑफ द एयर। बच्चा पार्टी इसमें से कौन सी प्रोसेस ज्यादा इफिशियंट होगी अगर हम कंप्रेशन करना चाह रहे हैं? सबको पता है ये वाली बात, इफिशियंट का मतलब ये है कि वर्क इनपुट क्या लगे बेटा, कम लगे तो इसमें लगेगा कम, आइसोथर्मल, सबको पता है ये बात, आया ना बच्चा पार्टी? क्या लगे, क्या हो जाएगा? आइसोथर्मल, क्या हो जाएगा? आइसोथर्मल, वेरी गुड, आइसोथर्मल इज करेक्ट आंसर फॉर दिस वन। ये सबको पता है, बताने की जरूरत नहीं है, कई बार प्रूफ किया मैंने इस चीज को। रिवर्सिबल कार्नोट इंजन ऑपरेट बिटवीन 27 एंड 1527 डिग्री सेंटीग्रेड एंड प्रोड्यूसेस 400 किलोवाट ऑफ नेट पावर, ओके। द चेंज ऑफ एंट्रोपी ऑफ वर्किंग फ्लूइड ड्यूरिंग हीट एडिशन प्रोसेस, जब हीट एडिशन प्रोसेस कर रहे होंगे उस टाइम पे आपको फाइंड आउट करना है कि कितना एंट्रोपी जनरेट हुआ, राइट, यस और नो। सो माय डियर आप देखिए एक बार, इफिशियंसी क्या लिखेंगे आप? 1 - TL/TH, तो बच्चा पार्टी 1 - TL, TL कितना हो जाएगा? 300, 1527, ये हो जाएगा 1600, 1800 हो जाएगा, ये कितना आएगा, ये कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी? 5/6, 5/6 आएगा ये, 5/6 को क्या लिख सकते हैं? इफिशियंसी इज इक्वल टू क्या होगा? वर्क डन डिवाइडेड बाय हीट सप्लाइड, तो वर्क डन आपका 400 किलोवाट दिया हुआ है, डिवाइडेड बाय हीट सप्लाइड, यहां से क्या निकलेगा? हीट सप्लाइड कितना आएगा बच्चा पार्टी? हीट सप्लाइड कितना आएगा? 480, बस बहुत हो गया। डीएस क्या हो जाएगा बेटा? DQ/T, 480। अब लोगों को क्या आता है, चक्कर क्या पड़ता है पता है? लोगों को टेंशन आती है कि ये वाला टेम्परेचर लेना है कि ये वाला, अरे बेटा ये वाला लेना पड़ेगा, तो ये क्या होगा कि वो सराउंडिंग का है, तो 1527 प्लस 273 तो क्या हो जाएगा? 1800। आंसर क्या जाएगा बेटा? आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? 0.266। समझ गया बात को? आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 2। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड राहुल, ध्यानदेव, गंगाधर, करण, एवरीबॉडी, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, सचिन सही जा रहे हो आप। इंटरनल एनर्जी ऑफ सिस्टम इज डिपेंडेंट ऑन फॉलोइंग एस्पेक्ट, किस किस पे डिपेंड करेगी? दैट कौन सी इंटरनल एनर्जी पूछ रहा है,
तो बेटा मॉलिकुलर वेट पे बिल्कुल करती है, आपको पता है मॉलिकुलर वेट पे करती है, बिल्कुल करती है मॉलिकुलर वेट पे। मॉलिकुलर स्ट्रक्चर कैसा है उस पर भी डिपेंड करेगी इंटरनल एनर्जी, है ना, और डिग्री ऑफ मॉलिकुलर एक्टिविटी दैट इज तीनों, तो बेटा ये तीनों पे डिपेंड करेगी, मतलब चौथे पे, चौथे पे। वेरी गुड करण, अखिलेश, राहुल, व्हाट अबाउट अदर पीपल, यस मणिकांता रेड्डी, हाउ इट कुड बी टू, राजेश, ध्यानदेव, फॉर ऑल वेरी गुड ध्यानदेव, अमल, अमोल, अमोल, नयन कुमार, बच्चा पार्टी बी फास्ट जल्दी करेंगे, फोर्थ वन इज करेक्ट। प्रैक्टिकली इट इज नॉट फिजिबल टू डू डिजाइन एन इंजिन विच क्लोजली फॉलोज कैबनॉट साइकिल फॉर द फॉलोइंग रीजंस, किस वजह से हम कैबनॉट इंजिन जैसा कोई इंजिन बना क्यों नहीं सकते। रीजन, ट्रांसफर ऑफ हीट एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर इज वेरी डिफिकल्ट टू अचीव, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस आर वेरी फास्ट प्रोसेस, इट मेक्स यूज ऑफ स्मॉलर प्रेशर रेशियोस, थर्मल एफिशिएंसी इज नॉट अ फंक्शन ऑफ सोर्स एंड सिंक टेम्परेचर, विच ऑफ द फॉलोइंग रीजन इज करेक्ट, इसमें से कौन सा रीजन करेक्ट है ये बताना है। हाँ, व्हाई नॉट, व्हाई इट इज नॉट पॉसिबल माय डियर, क्यों पॉसिबल नहीं, तो पहली चीज तो ये है कि कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे आप हीट ट्रांसफर करना बड़ी दिक्कत वाला काम है, करेक्ट, पहला तो सही है, राइट ना, और दूसरा क्या होगा, आइसेंट्रोपिक फास्ट बहुत ज्यादा होगी, मतलब ये आइसोथर्मल स्लो होगी और ये फास्ट होगी, तो स्लो और फास्ट का कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है, ड्यू टू विच माय डियर इट्स नॉट पॉसिबल, दैट इज वन एंड टू विल बी द करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन नंबर वन, वेरी गुड एवरीबॉडी, जी शीनू, वेरी गुड, हरीश, ध्यानदेव, प्रशांत, अमोल, मणिकांता, वोटेक्स, नयन कुमार, राहुल, एवरीबॉडी, वेरी गुड, निंजा भाई, ए गैस इन अ क्लोज सिस्टम इज कंप्रेस रिवर्सिबली, कैसा कंप्रेस कर रहा है, रिवर्सिबली कर रहा है, पहले ध्यान देख लो, ठीक है, एंड इनिशियल वॉल्यूम ऑफ 0.2 मीटर क्यूब टू 0.1, ओके, एट प्रेशर ऑफ 3 बार ड्यूरिंग प्रोसेस हीट ट्रांसफर ऑफ 50 किलो जूल, उस प्रोसेस में हीट ट्रांसफर कितना हुआ, 50 किलो जूल फ्रॉम द गैस, याद रहे फ्रॉम द गैस मतलब माइनस हो गया, द चेंज इन इंटरनल एनर्जी ऑफ द गैस ड्यूरिंग प्रोसेस, चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या होगा माय डियर ड्यूरिंग प्रोसेस, दैट यू हैव टू फाइंड आउट। हाँ बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट जल्दी बताएंगे, हाँ जी बच्चा प्लीज बी फास्ट माय डियर, क्या होगा आंसर, यस माय डियर, डी क्यू माइनस डी डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या होगा, अरे भाई साहब डी क्यू माइनस डी डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या होगा, डी यू, तो ये डी क्यू दिया है माइनस 50 माइनस पी इंटू वॉट मेडा वी टू माइनस वी वन, सो पी कितना दिया हुआ है, पी कितना दिया है बेटा 300, थ्री बार 300 हो गया पास्कल में, ठीक है, वी टू कितना बेटा, वी टू पॉइंट वन, वी टू कितना 0.1 माइनस 0.2 हो गया इज इक्वल टू डी यू, क्या आएगा डी यू, डी यू क्या आ गया बेटा, डी यू आ जाएगा माइनस 20, क्या हो जाएगा माइनस 20, माइनस साइन मतलब डिक्रीज हुआ है, माइनस साइन मतलब डिक्रीज हुआ है, ए नहीं होगा बेटा, फोर्थ विल बी द करेक्ट ऑप्शन, ए नहीं होगा ऑप्शन में, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, ए हीट इंजन रिसीव्स हीट फ्रॉम सोर्स ऑफ 1500 केल्विन एट अ रेट ऑफ 600 किलोवाट रिजेक्ट्स द वेस्ट हीट टू अ मीडियम एट 350 केल्विन, इफ द पावर आउटपुट फ्रॉम द हीट इंजन इज व्हाट 250 किलोवाट, इररिवर्सिबिलिटी रेट ऑफ प्रोसेसेस, आपसे इररिवर्सिबिलिटी रेट पूछ रहा है, क्या माय डियर पूछ रहा है, इररिवर्सिबिलिटी रेट व्हाट इट शुड बी, सो ऑब्वियसली बात है पहले ईटा मैक्स निकाल लो आप, ईटा मैक्स होगा किसका, ईटा मैक्स क्या हो जाएगा 1 माइनस टी एल, टी एल कितना है 250 डिवाइड बाय 350 सॉरी टेम्परेचर टीएल है 350 वो तो सराउंडिंग का टेम्परेचर है, एंड ये क्या है बच्चा पार्टी 1500 करेक्ट, यस नो माय डियर बिल्कुल सही है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा W अपॉन QS के हीट सप्लाइड राइट, आपको W नेट यहां से मिल जाएगा, अरे मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा भाई, QS पता है QS कितना है एट अ रेट ऑफ ओके हीट इंजन रिसीव्स अ हीट मतलब ये QS 600 दिया है, आपका W पता चल गया यहां से, W कितना आ गया बच्चा, W विल बी व्हाट 460 किलोवाट, ठीक है 460 किलोवाट, ठीक, अवेलेबल कितना था 600, मिला कितना हमें 460 ना, कितना मिला 460, और बोल क्या रहा है द आउटपुट फ्रॉम द हीट इंजन इज 250 किलोवाट, अच्छा आउटपुट कितना रहा 250 किलोवाट का, ठीक है, सो भाई साहब अब देखो एक बात, सो मैक्सिमम वर्क कितना हो सकता था, W मैक्स जो आपने कैलकुलेट करा ये हो गया 460
क्योंकि कार्नोट इफिशियंसी से लेकर करा तो डेफिनेटली डब्ल्यू मैक्स होगा, और आपको जो एक्चुअली मिला है वो कितना मिला है बेटा 250, तो दोनों का डिफरेंस क्या कहलाता है इरिवर्सिबिलिटी, कितना आ जाएगा आंसर 210, वेरी गुड, जस्ट सिंपल एज सिंपल एज दैट, बहुत सिंपल था 210, ठीक है, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, आपको आई इज इक्वल टू पढ़ाया डब्ल्यू मैक्स माइनस डब्ल्यू एक्चुअल, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, इसमें से कौन सा एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, हाँ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है, अरे ऑब्वियस सी बात है लकड़ी को काट दो मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, अगर 100 है तो 100 बाय 2 50-50 हो जाएगा, राइट, वेरी गुड, सही बात बोल रहे हैं, वॉल्यूम होगा आंसर, फंसे नहीं, वेरी गुड वेरी गुड, क्या होगा बेटा, देखो कुछ लोग फंस गए, कौन फंसा है ये फोर्थ वाला, कौन है निंजा भाई फंस गया है, निंजा भाई 10 बार बताया है, अरे यार ये कोई लकड़ी है, लड़की नहीं लकड़ी, लकड़ी है, इस लकड़ी को अगर आपकी समझ लो इसकी डेंसिटी 700 केजी पर मीटर की है, सपोज टू बी कितनी 700 केजी मीटर, आप इसने इसको 20 से कट कर दिया, ये दो भागों में बटेगी, तो क्या जो दो भाग में हमारे पास लकड़ी उसकी डेंसिटी भी 350-350 हो जाएगी, नहीं भाई साहब 700-700 रहेगी, तो डेंसिटी कैसे फिर एक्सटेंसिव हो जाएगा, ये तो इंटेंसिव हो जाएगा, ओके, स्टेट ऑफ अ रियल गैस चेंजेस फ्रॉम प्रेशर P1 टू टेम्परेचर T1 टू ओके प्रेशर P2 एंड टेम्परेचर T2, ठीक है, द चेंज इन एंथैल्पी H1 माइनस H2, अब याद रखना लोगों के दिमाग में धुआं कर गई होती है बात कि सर ने तो पढ़ाया था ये, यही होगा फिर ऑप्शन, लड़के लगा देते हैं ये ऑप्शन, हमने बार बार बोला कि बेटा हम जो ये लिखवाए हैं ना इसकी कंडीशन है, कुछ क्या लिखवाए हम बताए थे, इसमें ये आइडियल गैस के लिए है और यहाँ क्या बोला है, मतलब ये भगवान के लिए है, और यहाँ क्या बोला है साधारण मनुष्य के लिए, रियल गैस, तो बच्चा पार्टी क्या है इक्वेशन, आपके पास इक्वेशन था TdS इज इक्वल टू DH माइनस VdP, करेक्ट, अरे भैया हाँ या ना बोलो, था ये इक्वेशन था कि नहीं था, वेरी गुड था, बिल्कुल सही था, अभी आपको एक TdS इक्वेशन जब आप निकाले थे पार्शियल डिफरेंशियल से उसमें एक इक्वेशन ऐसा था CpdT माइनस टी इंटू डेल वी बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर, यही था क्या, हाँ यही था ना, यही था, पर सॉरी इंटू DP यहां पर होगा, ये TdS की वैल्यू यहां पुट कर देंगे, जब देखो जरा ये TdS की वैल्यू जब आप यहां पुट करोगे, ठीक है, जब ये TdS की वैल्यू जब यहां पुट कर दोगे CpdT माइनस टी इंटू डेल वी बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर DP एंड प्लस VdP इज इक्वल टू बेटा क्या हो जाएगा डेल्टा एच, मतलब अब इसका क्या करना पड़ेगा इंटीग्रेशन कहां से कहां करोगे बेटा, अरे कहां से कहां करोगे, T1 से T2 तो करोगे, हाँ या ना, बिल्कुल करेंगे सर T1 से T2, तो इसका तो हो जाएगा T1 से T2 और ये रहेगा ये जो पार्ट दिख रहा है ये रहेगा P1 से P2, है कि नहीं, तो बस फिर लगाओ और ये आंसर आ जाएगा, मतलब आंटी कौन सा आंसर होगा इसमें से, आंसर ये वाला होगा थर्ड वाला CpdT P1 P2 V माइनस T, बिल्कुल देखो ये निगेटिव है T तो V को पहले लिख देंगे T को बाद में लिख देंगे, बात एक ही है, अभी DP कॉमन ले लेंगे, ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट ऑप्शन होगा हियर, वी गो फॉर नेक्स्ट वन बच्चा पार्टी, ठीक ओके, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट अबाउट, करेक्ट पूछा है किसके बारे में, मतलब सही चीज बताना गलत मत बताना, इरिवर्सिबिलिटी के बारे में बताओ, अरे अब बोल रहे हैं कि एनी ट्रिक टू रिमेंबर, देखो याद रखो हमेशा CpdT होता है, अरे होता है कि नहीं होता है, होता है बिल्कुल होता है, अब एक बात याद रखो कि प्रेशर जब वैरी होगा तो किस सॉरी जो हमने पढ़ा है कि जो टेम्परेचर और वॉल्यूम पे डिपेंड करती है आइडियल सॉरी इंटरनल एनर्जी फॉर रियल गैसेस, बस वही उनका डिफरेंस ले लेना वॉल्यूम माइनस टेम्परेचर करके जिसमें होगा वही ठोक देना बाकी कुछ नहीं, ठीक है ना, यहाँ पे आंसर बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, यहाँ पे गलत मत देना, बच्चा पार्टी बी पास जल्दी बोलो यार आंसर नहीं दे रहे इतने सिंपल क्वेश्चन का, हाँ जी राहुल वोटेक्स मणिकांता निंजा हरीश हर्षा गाइस बी फास्ट, व्हाट शुड बी द आंसर फॉर दिस वन, नोबडी इज आंसरिंग, रेट्रोट्रैक्टिव फोर्सेस लाइक विस्कस फ्रिक्शन फोर्सेस डू नॉट कॉज इरिवर्सिबिलिटी, बिल्कुल गलत है, कॉज करते हैं वो, राइट वेरी गुड ध्यान देव राजेश, नो एनी हीट ट्रांसफर प्रोसेस कैन बी मेड रिवर्सिबल इफ इट इज कैरिड आउट यूजिंग इनफाइनाइट रिजर्वर्स, करेक्ट आंसर,
That is number 3 will be the correct only. No, it's not number 1. अरे विस्कस फोर्सेस के कारण कॉजेस ऑफ इरिवर्सिबिलिटी में मैंने लिखाया है विस्कस फोर्सेस के कारण वो होता है इरिवर्सिबिलिटी. कैसी बात कर, इसमें इतने सारे बट कैसे गया. रिमो रित्विक मोस्ट वेलकम माय डियर. अरे बच्चा पार्टी, व्हेन देयर इज अ फ्रिक्शन देयर इज अ इरिवर्सिबिलिटी, बिकॉज व्हेन देयर इज अ फ्रिक्शन देयर इज अ लॉस. जहां पे भी फ्रिक्शन होगा वहां लॉस होगा, और जहां लॉस होगा वहां इरिवर्सिबिलिटी होगी. बात समझ आई? वेरी गुड. नंबर 3 होगा ना फिर, वहां कोई 1 मार रहा है, कोई 4 मार रहा है. दिस इज व्हाट यार, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट ड्यूरिंग एडियाबेटिक चार्जिंग ऑफ एन आइडियल गैस इनटू ए एम्प्टी सिलेंडर. बार बार बताया था ये किसका केस है बेटा, अनस्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन का. अनस्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन, इसमें मैंने आपको डिराइव करके बताया था. क्या बताया था बेटा, क्या बताया था कि जो एंथैल्पी होती है इनिशियल एंथैल्पी वो किसके बराबर होती है, फाइनल इंटरनल एनर्जी के बराबर. करेक्ट बताया था. बस उसका समय आ गया माय डियर, आज उसका समय आ गया. करेक्ट, यस एंड नो बोलो रे बाबा, यस एंड नो माय डियर, प्लीज बी फास्ट. अरे यार आप लोग ये नहीं लिखते हो, डी यू बाय डी टी इज इक्वल टू, हमने क्या प्रूव करा था, एम आई एच आई प्लस क्यू माइनस एम ई एच ई माइनस डब्ल्यू. ये आ रहा है धुआं धुआं सा याद, ये इक्वेशन था. फिर बाद में हमने एक और चीज प्रूव करी थी. क्या प्रूव करी थी, कि जो यू टू होगी, जो यू फाइनल होगा वो किसके बराबर होता है, वो बराबर होता है एंथैल्पी इनिशियल के, राइट ना. और फिर बाद में हम प्रूव करते थे, देखो इसको लिखते थे हम सीवीटी टू, फिर एचपी इसको लिखते थे क्या, एंथैल्पी को क्या लिखते थे, सीपीटी वन, करेक्ट ना. तो हम लिखते थे सीपी बाय, ये टी टू इज इक्वल टू क्या आता था, सीपी बाय सीवी, दैट इज गामा टाइम्स ऑफ टी वन, राइट. याद आ रहा धुआं धुआं सा. सो डेफिनेटली माय डियर, इट शुड बी व्हाट, स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी of the gas in a supply main is equal to specific internal energy of the gas in supply main is equal to specific internal energy. Bachcha party please bataye kaun sa option correct hoga isme se. Option number 2 is correct. Specific enthalpy of gas in the supply main is equal to the specific internal energy of the gas in the cylinder. Number 2. Very good. Number 2 will be the correct. क्या बोल रहा है, इरिवर्सिबिलिटी के बारे में कहां बोल रहा है भाई साहब, इरिवर्सिबिलिटी के बारे में कहां पूछ रहा है. A heat engine is supplied with 1200 kilowatt of heat at constant temperature of 600 kelvin. It rejects 700 kilowatt. Reject कितना कर रही है, 700 kilowatt. क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते नहीं हो आप लोग. Of heat at 300 kelvin. Rejects heat 700 kilowatt heat at 300 kelvin पे. Okay. Which of the following is true for this heat engine. देखो heat engine है ठीक, आपने पढ़ा है cyclic integration del Q by T less than or equal to zero, Clausius inequality पढ़ाई है आपको, आज ही Clausius थे जो उन्होंने बेहतरीन तरीके से बताई थी, है ना. तो बच्चा पार्टी 1200 की कितने पे सप्लाई हुई, देखें 1200 कितने पे सप्लाई हुई, 600 पे, मतलब ये दो हो गया. cyclic integration का मतलब क्या, कि जो सप्लाई हुई Q1 by T1 plus Q2 by T2 करके देखते हैं, फिर बताएंगे less than zero आ रहा है, equal to zero आ रहा है, उसके हिसाब से बताएंगे कि क्या है चीज, ठीक है. अब मेरी बात देखिए, Q1 by T1 2 आ जाएगा. अब ये रिजेक्ट है, रिजेक्ट वाली माइनस लेंगे, बिल्कुल माइनस ले लो सर. 700 डिवाइडेड बाय 300 ये 2.33 आएगा, मतलब 2 माइनस 2.33 मतलब माइनस 0.33 आ रहा है. माइनस 0.33 मतलब साइक्लिक इंटीग्रेशन डेल क्यू बाई टी आपका लेस देन जीरो आया. ये आता है बेटा इरिवर्सिबल का केस का. वेरी, देखो अब कोई भी 3-2 यार 3-2-1 कर रहे हैं बच्चे. इरिवर्सिबल विल बी द करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 2. वैभव सिंह वेरी गुड, इट इज एन इरिवर्सिबल साइकिल. नायडू वेरी गुड, राहुल इरिवर्सिबल, देयर इज नो समथिंग लाइक एन इम्पॉसिबल और समथिंग लाइक दैट, इट्स रॉन्ग. ओके ठीक है. When there is ds less than zero, that means it is what beta, impossible. That you have to keep in mind. Which one of the following is the correct combination of type of thermometer and its thermometric property respectively? Which one of the following is correct combination? Thermistor का voltage होता है क्या? No, बिल्कुल नहीं होता. Voltage किसका होता है बेटा? Thermocouple का. याद आ रहा है धुआं धुआं सा. वोल्टेज इज फॉर थर्मोकपल, पेल्टियर इफेक्ट इफ यू रिमेंबर, थर्मोकपल एंड वोल्टेज करेक्ट, दैट्स इट, वेरी सिंपल.
That's it. Very good. Rajesh, Rahul, Akhilesh, Ninza Bhai. Current, it's not three. Sachin, very good. Neeraj, Vortex, Prashant, Dhyandev, very good. Thermocouple voltage correct. Manikanta, very good. Here I go for next one. Reversible power cycle. Reversible power cycle operates with temperature limits of 800 Kelvin. Okay. And 300 Kelvin. That is reversible. Huh? Remember, if it takes 560 kilojoule of latent heat, heat, then what would the unavailable work? See, they are asking for unavailable work. Please remember what they are asking. They are asking that you have to find out the unavailable work. Okay, how could you find out, my dear? You have find out this. So, my dear, first of all, you guys will get 1 minus 300 by 800. That is 800 minus 300, 5 by 100 by 800. That is what? 5 by 8. Correct? This is what, my dear? 5 by 8. You will get W. W is what, my dear? 5 by 8 multiplied by what, my dear? 560. What? How much you got? How much you get? 350. It is what, beta? 350. So, how much heat you have supplied? That is 560. How much you got? 350. So, what should be the unavailable? It's 210. Correct. See, this should be the speed, my dear. Exergy nahi nikalna hai, meri jaan. Exergy nahi nikalna. Exergy matlab hota hai available energy. वो पूछ रहा है अनअवेलेबल एनर्जी भैया, मतलब जो रिजेक्ट हो गया, जो चला गया, जो हमारे काम नहीं आया, वो इफ हॉट वाटर एंड कोल्ड वाटर आर मिक्स देन एंट्रोपी ऑफ द सिस्टम विल, अगर हॉट वाटर और कोल्ड वाटर को मिक्स करोगे तो एंट्रोपी सिस्टम का क्या होगा बेटा? अरे हमेशा इंक्रीज होगा. क्या होगा? इंक्रीज. सोचना क्या इसमें इतना ज्यादा? सोचना क्या है? इंक्रीज होगा. वेरी गुड निंजा भाई, दैट्स वेरी गुड. करण, अखिलेश, नीरज, ऋत्विक, रेमो, रीमो, वेरी गुड. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. इफ डेल क्यू इज अ हीट ट्रांसफर टू द सिस्टम, डेल डब्ल्यू इज द वर्क डन बाय द सिस्टम. हीट ट्रांसफर टू द सिस्टम, इट इज डन बाय द सिस्टम. ओके, देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जैक्ट डिफरेंशियल, इसमें से कौन सा एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा? That you know, my dear, that is what? Del Q is equal to what? Du plus del W. Correct. So definitely, my dear, you know that del Q minus del W is equal to Du, because you can write Du like this, U2 minus U1. So definitely, my dear, del Q minus del W will be what? Exact differential, because you are able, it is nothing but what? Internal energy. Right? Number 4. I hope everybody have... देखो थ्री फोर इसमें भी कर रहे हैं. नीरज सेट थ्री, फोर्थ इज करेक्ट. वेरी गुड, फोर्थ इज करेक्ट. बच्चा पार्टी वेरी हैप्पी, वेरी गुड. नीरज, हाइट कुड बी थ्री आर, हाइट कुड बी थ्री. नीरज, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. फोर्थ इज करेक्ट. गिवन रिलेशन डीपी बाई डीटी वी हैव सीन, दिस इज नन अदर देन व्हाट बेटा? क्लैप्रॉन. विच ऑफ द फॉलोइंग रिलेशन कैन बी अराइव for an ideal gas by using above Clapeyron equation. Okay, take PATM is equal to 1 bar, Psat is equal to saturation, TNB normal boiling, Tsat is what? Saturation point temperature. Right? So, what you can write, my dear? Which equation that you can get? Bacha party B fast. Jaldi batayenge. Yes, my dear. Please tell me what it should be. What it should be. Guys, B fast. B fast. Yes. See, what it should be? See, you can write dp by dt, that is, this is what, my dear? Entropy is there. I can write hfg divided by psat multiplied by vg minus vf. Correct? Vfg I can write in this format. Yes or no, my dear? Correct? I can write. Yes? Yes, my dear. Okay. So now, my dear, I can get this one, hfg divided by what? Vg, right? And psat. Correct? So, what I can write, listen to me. So, I can write HFG divided by, I can put the value of V. So, what it should be, bacha party? It is RT by P. RT by P, na, ideal gas. RT by P, so what I can get? RT square into P like this. Yes or no, my dear? Yes. Very good. So, now, if I go for what, my dear? Integration, right? If I go for integration, Then, my dear, see, it is dp by dt, so it is from where? This p I will bring over here. Idhar ka p I will bring over here. Ye p idhar aa jayega, yahan ka dt yahan chala jayega.
Okay, I'll write in next slide. Don't wait a minute. I can write like this, yes or no idea. Yes or no. This should be dt divided by rt square. Correct now, and I will do the integration. Right? If you do the integration, you will get constant hfg by r. Right? Yes or no, my dear? You can get hfg by r, correct? Arre Baba, yes or no? Please tell me. Right now? Of course you can get. Okay? So now, my dear, you can integrate it. Now, normal boiling temperature. So you can integrate it from T1 to T2. Correct? So definitely, my dear, you can integrate from normal boiling. Correct now? Arre Baba, yes or no? That is from T sat to T normal boiling, that is T1 to T2, that's it. So definitely, my dear, you can get this one. Because iska kya ho jayega? Ln of P, that you get. Very good. HFG by R constant bahar niklega. DT by T is the, what there, my dear? DT by T square, right? So uska integration a jayega, 1 by T, and you'll get this one. Yes, bachcha party, I hope you got this. Here I go for next one. To determine the quality of wet steam by separating throttling calorimeter, steam should be first separated and throttled such that the final state is what, my dear? To determine the quality of wet steam by separating and throttling calorimeter, the steam should be first separated and then throttled such that final state is what, my dear? Final state kya ho? Superheated vapor na beta. क्या हो सुपर हीटेड वेपर ओनली इट शुड बी सुपर हीटेड वेपर ओनली आई रिपीट क्या होना चाहिए सिर्फ सुपर हीटेड वेपर होना चाहिए ओके माय डियर हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन ओके नाउ सी विच ऑफ द फॉलोइंग कन्वर्शन फॉर्मूला इज करेक्ट फॉर टेम्परेचर ओके यूनिट्स टी फॉर डिग्री सेंटीग्रेड एफ फॉर फारेनहाइट आर फॉर रैंकाइन यही फॉर्मूला राइट है नंबर वन ही करेक्ट है बेटा अब कुछ लोग पूछेंगे सर ऐसा क्यों है करेक्ट अरे भाई साहब स्केल है वो रैंकाइन स्केल है केल्विन स्केल है वी हैव डिग्री सेंटीग्रेड वी हैव फारेनहाइट स्केल ये पूरी है तो क्या होता है एक्चुअली होता है ये देखो ये सब लिखा हुआ है इसके आगे मगर केल्विन लगाना है तो क्या लिखेंगे अगर केल्विन ऐड करना है तो माई डियर इट शुड बी व्हाट केल्विन -273/100 ओके Option 1 is going to be correct. Among the following option, which one of the correct for critical point? इसमें से critical point के लिए कौन सा correct है? किसके लिए? Critical point के लिए पूछ रहा है. Critical point के लिए, बच्चा पार्टी, please tell me, which one of the following is going to be correct for critical point? It is a point where saturated liquid and saturated vapor meet, correct है. It is a point with degree of freedom 0, correct. Dryness fraction is undefined at critical point, correct. All are correct. क्या बच्चा पार्टी ऑल आर करेक्ट हो जाएगा यहां पे वेरी गुड ओके हियर आई गो द स्टेडी फ्लो रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस द स्टेडी फ्लो रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस वर्क डन इज इक्वल टू इन अ स्टेडी फ्लो रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस द वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन इंटरनल एनर्जी चेंज इन एंट्रोपी चेंज इन एंथैल्पी हीट ट्रांसफर बच्चा पार्टी क्या होगा इंटरनल एनर्जी के बराबर हाँ या ना बोलो भाई अरे बोलो कि चेंज इन एंथैल्पी के बराबर होगा किसके बराबर होगा बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी स्टेडी फ्लो ओके दैट इज स्टेडी फ्लो रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस वर्क डन इज इक्वल टू हाँ जी बच्चा अब बच्चों के दिमाग में क्या होता है बच्चे ये लिख कर आते हैं ये करते हैं बच्चे यहाँ पे हाँ ठीक है और वो बोलते हैं ये तो जीरो तो बच्चे सीधे लिख कर आते हैं क्या डी यू इज इक्वल टू डी डब्ल्यू और ऑप्शन यहाँ लिए लगाना चाहते हैं ये वाला जो कि गलत है अरे भाई ये है नॉन फ्लो प्रोसेस नॉन फ्लो है यहां बोल रहा है स्टेडी फ्लो है ठीक है तो आपने स्टेडी फ्लो इक्वेशन लगानी पड़ेगी स्टेडी फ्लो इक्वेशन निकालोगे तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या आएगा डेल्टा एच के बराबर आता है कि नहीं आएगा चेंज इन एंथैल्पी के बराबर किया है कि नहीं किया आपने यस नो वेरी गुड ओपन सिस्टम है दैट्स वेरी गुड बच्चा पार्टी हियर आई गो फॉर नेक्स्ट बात समझ आई पढ़ना भी है यहां पे यहां पढ़ना भी होता है वेरी गुड नंबर 3 विल बी द करेक्ट मनीश्वर रेड्डी मणिकांता अमोल एवरीबॉडी करेक्ट हियर वी गो बॉडी ऑफ मास 2 केजी स्पेसिफिक हीट 1 किलो जूल पर केजी केल्विन
is available at 600 Kelvin. If the atmosphere is what 300 Kelvin and ln of 2 is given, ln of 2 is what 0.693. The maximum work obtainable from the body till it comes to equilibrium with atmosphere is what, my dear? जब तक वो थर्मल इक्विलिब्रियम में नहीं आती तब तक वो कितना वर्क डन देगी, ये पूछा है आपसे, है ना? That easy you can get, my dear. So Q is equal to क्या होगा बेटा? पहले तो Q निकाल लो, क्या फॉर्मूला लगाएंगे? एमसीपी डेल्टा टी कितना आ जाएगा? एम कितना है? 2, सीपी 1, डेल्टा टी कितना बेटा? 600 माइनस 300 मतलब कितना हो गया? 300. तो 300 मल्टीप्लाइड बाय 200 ये हो गया 600, करेक्ट? क्यू हमारे पास इतना है. अब उसने क्या पूछा है, देखो उसने बोला है मैक्सिमम वर्क ऑब्टेनेबल, आपको ये पता है फॉर्मूला, राइट ना? करेक्ट करेक्ट ना, ये बात पता है. लेकिन एक बात ये समझो मेरी बात, अब ये क्यूएस इतना अवेलेबल करा के दे रहा है, मतलब इससे ज्यादा वर्क डन तो नहीं हो सकता, ये बात तो तय है. तो भाई साहब मैं क्या करूंगा, मैं इरिवर्सिबिलिटी फाइंड आउट कर लूंगा टी इंटू डेल्टा एस से, और इसको माइनस कर दूंगा इससे, जो रहेगा वो मैक्सिमम वर्क ऑब्टेनेबल रहेगा. बात तो वही हो गई ना? अरे हाँ या ना, समझ पाए कि नहीं समझ पाए भैया, बोलो. तो बच्चा पार्टी ये हो जाएगा 300 इंटू एम सी एल एन टी टू बाई टी वन. टी टू कितना? डेल्टा एस का फॉर्मूला लगा दिया मैंने, तो टी टू हो गया बेटा, टी टू कितना हो गया? 600 बाई 300, दैट इज 2. आंसर आ गया कितना बच्चा पार्टी, ये इसका आंसर आया 415.8 हो गया, 415.8. ये दोनों का डिफरेंस देखो, 600 माइनस 415, तो ये तो 215 पॉइंट समथिंग कुछ हो रहा है. नहीं, 415 है ना, तो 200 कैसे होगा, ये 184 के आसपास जा रहा है कुछ, 184-185 यही होगा आंसर. नंबर थ्री आंसर है, नंबर थ्री आंसर होगा, वेरी गुड, नंबर थ्री आंसर है. काय का कंफ्यूजिंग है? कुछ भी कंफ्यूजिंग ना इसमें, सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है. अरे भाई आपको कितना मिलेगा वर्क, वर्क मैक्सिमम कब मिलेगा? जितना आप हीट सप्लाई कर रहे हो मैक्सिमम एनर्जी, ठीक है, माइनस उसमें से अनअवेलेबल एनर्जी कर दी जो हीट रिजेक्ट हो गई, वही तो होगा आंसर. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, देयर इज नो चेंज इन टेम्परेचर व्हेन लिक्विड इज बीइंग इवेपोरेटेड इनटू वेपर. फर्स्ट स्टेटमेंट, द वेपर इज मिक्स इन अ मिक्स फेज ऑफ लिक्विड एंड गैस इन द जोन बिटवीन सैचुरेटेड लिक्विड लाइन एंड सैचुरेटेड वेपर लाइन. The saturated dry vapor curve is steeper as compared to saturated liquid curve on TS diagram. The enthalpy of vaporization decreases with increase in pressure. Which of the above statement are correct, my dear? इसमें से कौन सा करेक्ट है? लास्ट वाला तो आंख बंद करके बोल दो कि करेक्ट है. ये तो बिल्कुल करेक्ट है सर, ठीक है. सैचुरेटेड वेपर लाइन स्टीपर नहीं, दोनों का सेम होता है, तो ये तो गलत हो गया. मतलब तीन जिस, अब देखो मेरे को दो ऑप्शन पता है, दो मेरे को सपोज टू भी नहीं पता, तो देखो कैसे आंसर फाइंड आउट करते हैं. चौथा सही है, मतलब तीसरा जिसमें होगा वो तो गलत है, मतलब ये भी गलत हो गया, ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि थर्ड है उसमें इंक्लूडेड, और थर्ड आपने बोला कि गलत है, तो थर्ड जिसमें होगा वो भी गलत बचता क्या, ऑप्शन नंबर यही तो बचता है, हो गया. दैट्स वेरी गुड. इन दिस वे यू हैव, आप एलिमिनेशन टेक्निक से भी आंसर फाइंड आउट कर सकते. इन अ थ्रॉटलिंग प्रोसेस प्रेशर ऑफ एन आइडियल गैस रिड्यूस बाय 50% इफ सीपी एंड सीवी ऑफ द हीट कैपेसिटी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर एंड कॉन्स्टेंट वॉल्यूम, ठीक है. स्पेसिफिक वॉल्यूम विल चेंज बाय फैक्टर ऑफ, जो स्पेसिफिक वॉल्यूम है कौन से फैक्टर से चेंज होगा ये बताना है बच्चा पार्टी. कैसे, हाउ वी कैन डू दिस, किया हमने ऐसे क्वेश्चन किए हुए हैं, अरे किए हैं कि ना किए हुए हैं, देखो थ्रॉटलिंग है मतलब क्या है बेटा, एच वन इज इक्वल टू एच टू, मतलब यू वन प्लस पी वन वी वन इज इक्वल टू यू टू प्लस पी टू वी टू, करेक्ट ना? अरे बच्चा पार्टी हाँ या ना, राइट यस और नो. और इसमें क्या बोला है, T1 is equal to T2 है, राइट राइट ना, T1 is equal to T2. So अगर T1 is equal to T2 तो मतलब U1 is equal to U2, अगर ऐसा तो T1 V1 is equal to P2 V2, करेक्ट? अरे बच्चा पार्टी यस और नो. सो माय डियर, V2 by V1 is equal to what? V2 by V1 is equal to nothing but T1 by P2. तो आंसर आ जाएगा आपका कितना बच्चा पार्टी, कितना आ जाएगा? P1 upon point 0.5 P1. आंसर कितना आ गया? 2. आंसर क्या आ गया? 2. आंसर क्या हो जाएगा? 2 हो गया बच्चा पार्टी, वेरी गुड. आंसर विल बी 2. अभय सिंह वेरी गुड बच्चा पार्टी, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. सिमरनजीत वेरी गुड. 150 किलोजूल ऑफ हीट इज ट्रांसफर फ्रॉम अ हीट सोर्स एट 527 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक.
150 किलो जूल, ठीक, हीट सिंक 127 पे, एम्बिएंट टेम्परेचर 47 पे, लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी ड्यूरिंग द प्रोसेस विल बी, लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी का मतलब क्या है बच्चा पार्टी, लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी का मतलब है कि इरिवर्सिबिलिटी जानना चाह रहा है वो, इट्स वेरी सिंपल मीन्स दैट इज वॉट, ओके, सो बच्चा पार्टी क्या होगा, लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी जानना चाह रहा है तो बच्चा पार्टी क्या करेंगे, डेल्टा ए या इरिवर्सिबिलिटी बोलो डायरेक्ट, आप क्या होगा यहाँ पे, हीट कितनी है 185 है, ठीक है, एम्बिएंट टेम्परेचर कितना 47, 47 प्लस 273 करिए 320 आएगा, 320, ठीक, ब्रैकेट में 1 अपॉन टी टू, टी टू कितना 127 प्लस 273 400 डिवाइड बाय 1/800 आंसर आ जाएगा, आएगा डायरेक्ट, बच्चा पार्टी कितना 60 किलो जूल हो गया आंसर। मैं हमेशा एक बात बोल रहा हूं कि लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी का मतलब ही है इरिवर्सिबिलिटी फाइंड आउट करना, ठीक है, हमने वही करा, एक्चुअली ये क्या, ये जो मैंने लगाया गॉबी स्टोडोला इक्वेशन था, आई इज इक्वल टू क्या होता है टी नॉट इंटू डेल्टा एस, और अगर मेरे को एस लिखना है सपोज टू बी, तो ये क्या लिखता हूं मैं, क्यू वन बाय टी वन, डेल्टा एस लिखना है तो क्या लिखूंगा, क्यू टू अपॉन टी टू माइनस क्यू वन अपॉन टी वन, सेम चीज यहां लिखी है, मैंने क्यू टू को कॉमन ले लिया बाहर, 150 देखो कॉमन में, ठीक, वेरी गुड, 60 विल बी द करेक्ट ऑप्शन। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, इफ वेपर प्रेशर इन एमएम ऑफ एचजी सॉलिड NH3 इज गिवन बाय एलएन ऑफ पी इज इक्वल टू दिस एंड दैट, इक्वेशन गिवन है, एंड दैट ऑफ लिक्विड अमोनिया इज गिवन बाय दिस इक्वेशन, ओके, वेयर टी इज इन केल्विन, व्हाट विल बी द ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर, ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर ऑफ NH3, आपसे क्या पूछ रहा है, ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर ऑफ NH3 हाउ कुड वी फाइंड आउट, कैसे फाइंड आउट करेंगे बच्चा पार्टी, देखो दोनों बात है, एल एन ऑफ पी, एल एन ऑफ पी बराबर है, इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर देंगे, 23.03 माइनस 3754 डिवाइडेड बाय टी, ये एल एन ऑफ पी है दोनों का, ठीक है, दोनों को इक्वेट कर दिया, 19.49 माइनस 3063 अपॉन टी, मानते हैं इस बात को, आप बिल्कुल मानना चाहिए आपको इस बात, करेक्ट, सो बच्चा पार्टी देखें अभी क्या हो गया, अभी 23.03 माइनस 19.49 इज इक्वल टू क्या होगा बेटा, इज इक्वल टू 3754 अपॉन टी माइनस 3063 अपॉन टी, करेक्ट, अब टी निकाल लेंगे आप यहां से, टी कितना आ जाएगा बेटा 195, बात समझ में आया, वेरी सिंपल, बहुत सिंपल से मैनर में करना था इसको, आप इजीली निकाल सकते थे, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना था, बाकी कुछ नहीं, ठीक है, आगे चलें अभी, चलो आगे, ए गैस कंप्रेस एट अ कांस्टेंट प्रेशर ऑफ 0.3 मीटर क्यूब एंड 0.1 मेगापास्कल टू 0.15 मीटर क्यूब, देयर इज अ ट्रांसफर ऑफ अ हीट ऑफ 35 किलो जूल फ्रॉम अ गैस ड्यूरिंग द प्रोसेस, फाइंड द चेंज इन इंटरनल एनर्जी ड्यूरिंग द प्रोसेस, आपको क्या फाइंड आउट करना है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी ड्यूरिंग द प्रोसेस माय डियर, कैसे फाइंड आउट करेंगे, दैट इजीली यू कैन डू माय डियर, इजिली कर सकते हो, कैसे करोगे, अरे भाई dW इज इक्वल टू क्या होगा, P इंटू वी टू माइनस वी वन, ये कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा बच्चा 0.1 दिया है इंटू 10^6 पास्कल में कर दिया, ये हो गया 0.15 माइनस 0.3, ये कितना आया आंसर, dW आ गया आपका, dW कितना है बच्चा पार्टी, कितना आ रहा है, इट इज माइनस 15, ठीक है, अब dQ दिया हुआ क्वेश्चन में, कितना दिया, माइनस 35 तो हो गया, ये लो -35 DU -15 DU कितना आ गया, -20 हो गया आंसर, वेरी गुड, कैलकुलेशन टाइम टेकिंग, कुछ तो कौशिक सुनने में भी बहुत कुछ आएगा, ठीक है, हाँ अभी वो सब चीजें सुने ना, अभी क्या तैयारी कर लो, अब जो हो गया है वो हो गया, क्या करोगे उसको डिस्कशन करना मतलब नहीं है, अलॉन्ग अ ट्रिपल लाइन इन अ पीवी डायग्राम शोइंग ऑल थ्री फेजेस ऑफ वाटर, विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट, ट्रिपल लाइन जो वाटर की ट्रिपल लाइन दिखती है पीवी डायग्राम, उसको लेके कौन सा स्टेटमेंट इसमें क्या है करेक्ट है ये बताना है, बच्चा पार्टी कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है बताएं, देखो ए सब्सटेंस हैज द सेम प्रेशर एंड टेम्परेचर बट डिफरेंट स्पेसिफिक वॉल्यूम्स, बिल्कुल करेक्ट है, ये करेक्ट है ना, ये करेक्ट है,
भाई सेम प्रेशर एंड टेम्परेचर पे, बट उसका जो स्पेसिफिक वॉल्यूम होगा वो अलग अलग होगा, करेक्ट है या ना? ऑप्शन नंबर वन वुड बी द राइट आंसर माय डियर, ठीक है? ऑप्शन नंबर वन विल बी द राइट आंसर बच्चा पार्टी, आई एम टेलिंग यू, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। चलो देखें आगे, ठीक, चलो। आइडियल गैस एट अ प्रेशर ऑफ P1, टेम्परेचर T1 अंडरगोज अ रिवर्सिबल आइसोथर्मल कंप्रेशन एंड अटेन्स अ प्रेशर ऑफ P2, द कैरेक्टरिस्टिक गैस कॉन्स्टेंट इज आर, नेट हीट ट्रांसफर ड्यूरिंग द प्रोसेस इज, नेट हीट ट्रांसफर कितना होगा ये बताना है आपको, नेट हीट ट्रांसफर। हाँ जी बच्चा, नेट हीट ट्रांसफर विल बी, तो बच्चा पार्टी आपको पता है फर्स्ट लॉ थर्मोडायनामिक्स DQ = dW होता है, करेक्ट, पाथ फंक्शन है दोनों, करेक्ट ना, DU = MCV dT होगा, कॉन्स्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस है तो ये MCV dT होगा, तो ये जीरो हो जाएगा, मतलब DQ = dW हो जाएगा, करेक्ट, यस नो माय डियर, करेक्ट है ना? तो DW क्या हो जाएगा, अब देखिए इंटीग्रेशन PdV, हाँ या ना, तो आपने निकाला है इसको, जब आप करते हैं तो आपके आपके पास में क्या आता है बेटा, RT ln of V2 by V1 का निकाला आपने, करेक्ट। अब मेरे को आपको ये पता है माय डियर कि V2 by V1 आइसोथर्मल के लिए V2 by V1 = क्या होता है, P1 by P2 होता है, तो अगर मैं यहाँ पुट कर दूं RT ln of क्या बेटा P1 by P2, लेकिन अगर मैं इसको वो करना चाहता हूं ऐसे लिख सकता हूं क्या, ऐसे बिल्कुल लिख सकता हूं इसको, देखो आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल लॉग रूल्स, वेरी गुड बच्चा पार्टी, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, फॉर एन आइडियल गैस एक्सप्रेशन T∆S/∆T एट कांस्टेंट प्रेशर माइनस T∆S/∆T एट कांस्टेंट वॉल्यूम इज ऑलवेज इक्वल टू, ये किसके बराबर होता है, ये किसके बराबर होता है बेटा, इज ऑलवेज एंड ऑलवेज इक्वल टू व्हाट माय डियर, देखो ध्यान से क्या दिख रहा है, अरे एट कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट एडेड एंट्रोपी मतलब क्या, वही हो गया ना, अरे भैया बोलो क्या होता है, TS = क्या होता है, बोलो बच्चा पार्टी क्या होता है, अगर ये इधर चला जाए है ना, टेम्परेचर इधर चला जाए तो ये क्या होगा, हीट एडेड एट कॉन्स्टेंट प्रेशर दैट इज व्हाट CP, ये क्या होगा CV, क्या हो जाएगा R, नंबर फोर, वेरी गुड, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन बच्चा पार्टी, गैस कंप्रेस फ्रॉम point 2 to point 1 ड्यूरिंग प्रोसेस प्रेशर वॉल्यूम आर रिलेटेड बाय दिस मच बाय दिस इक्वेशन P = A^-2 A = 8 किलो पास्कल मीटर्स टू द पावर 6, व्हाट विल बी द वर्क डन ऑन द गैस ड्यूरिंग प्रोसेस, हमसे क्या पूछ रहा है, वर्क डन पूछ रहा है, कैसे करेंगे बच्चा पार्टी, वर्क इज इक्वल टू होता क्या है, इंटीग्रेशन PdV, राइट, आपको इक्वेशन दिया है, सो माय डियर यू कैन से 1 to 2 दैट इज P, यू कैन से E/A/V² × dV, बच्चा पार्टी यही तो होगा, सो क्या आ जाएगा आंसर, आंसर क्या आएगा बेटा, -A (1/V2) - (1/V1, अरे बोलो रे बाबा, यस और नो बच्चा पार्टी, यही होगा, यही तो होगा, तो माय डियर मेरा आंसर क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा -8 (1/0.1) - (1/0.2), ये आंसर कितना आएगा, 40 माइनस 40 आएगा, शायद -40 आएगा, दैट मीन इट इज नथिंग बट वर्क डन ऑन द सिस्टम, लेकिन यहां मैग्नीट्यूड 40 दिया है तो 40 लेंगे, ठीक है, क्लर्क लेवल का मान लीजिए, कंपटीशन मैथमेटिक्स क्लर्क लेवल का, इन एन आइसेंट्रोपिक प्रोसेस प्रेशर पी ऑफ गैस विद टेम्परेचर टी एस P = kT^5/2 वेयर K इज कॉन्स्टेंट द रेशियो ऑफ गामा ऑफ द गैस, ओके द पी ऑफ अ गैस दैट इज प्रेशर ऑफ अ गैस माय डियर व्हाट इट शुड बी, क्या होगा ये, बच्चा पार्टी क्या होना चाहिए, P = क्या होना चाहिए माय डियर, T2/T1 = क्या है, T2/T1 = P2/P1, अगर आइसेंट्रॉपिक बोला है तो क्या होगा, गामा -1/गामा,
इज इक्वल टू वी वन बाय वी टू रेस टू पावर गामा माइनस, यही होता है हाँ या ना बच्चा पार्टी, राइट। बट हियर हियर उन्होंने क्या दिया, तो बच्चा पार्टी हम क्या लिख सकते हैं, हम ऐसा लिख सकते हैं पी इज इक्वल टू के रेस टू पावर टी, टी के रेस टू पावर में क्या लिखेंगे हम लोग लिख सकते हैं गामा अपॉन गामा माइनस वन, इस फॉर्म में लिख सकते हैं इसको, लिख सकते कि नहीं लिख सकते, बिल्कुल। और हमें कौन सा फॉर्म दिया है, हमें दिया हुआ है के टी रेस टू पावर फाइव बाई टू। तो अब आपसे पूछ रहा है, अब आपसे पूछ रहा है कि ये बताओ ये जो गामा माइनस, ये गामा अपॉन गामा माइनस वन की वैल्यू क्या दी है, फाइव बाई टू यही दी है ना। तो बच्चा पार्टी यहां से गामा ना निकल कर आ जाएगा, यहां से आप गामा निकाल लोगे तो बेटा फाइव बाई थ्री आएगा, और आपसे गामा तो पूछा था, आपसे गामा तो ही तो पूछा था, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, टू गामा इज इक्वल टू फाइव गामा माइनस फाइव, फाइव बाई थ्री। लई भारी सिंह दैट आई वॉन्ट टू टेल यू कि आप आर के आई से कि अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं यू शुड फॉलो दिस आई एस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, कर लोगे मोर देन सफिशियंट है। वाइजैक का कर लो, जितने सेल भेल का पेपर हुए वो कर लो, मोर देन सफिशियंट है। विच ऑफ द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है ये बताना है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है बट्टा पार्टी, प्लीज टेल मी, जो ट्रू हो वो बता दो जल्दी से। बच्चा पार्टी देखो, क्रिटिकल पॉइंट ऑल थ्री फेजेस ऑफ वाटर को एग्जिस्ट, गलत बिल्कुल बात, एट क्रिटिकल पॉइंट सैचुरेटेड लिक्विड एंड सैचुरेटेड वेपर फेजेस आर आइडेंटिकल, करेक्ट। नंबर टू, दोनों आके मीट होती है क्रिटिकल पॉइंट पे, याद हो तो टीएस डायग्राम पे बताया था आपको, अरे बताया ना था ऐसे, ये है क्रिटिकल पॉइंट, ये होता है लिक्विड लाइन सैचुरेटेड लिक्विड लाइन, ये होता है सैचुरेटेड वेपर लाइन, दोनों आके मीट होती है तो दोनों आइडेंटिकल ना है, बिल्कुल है, ठीक है। चलो मैच द पेयर्स बच्चा पार्टी, नाउ टेल मी कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, जल्दी बताना थोड़ा सा। देखो लिस्ट वन, वन का देखते हैं, मर्कुरी ग्लास ट्यूब थर्मोमीटर, लेंथ से पता करेंगे, वन का तो यही हो जाना है, यही हो जाना है वन का, करेक्ट ना। कॉन्स्टेंट वॉल्यूम गैस थर्मोमीटर, कॉन्स्टेंट वॉल्यूम गैस थर्मोमीटर, इसका प्रेशर हो जाएगा, इसका प्रेशर टू का बी हो जाएगा। थर्मिस्टर, थर्मिस्टर मतलब रेजिस्टेंस, ठीक है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, ये हो जाएगा ई, थ्री का ई, ये देखो ये वाला आंसर थर्ड वन, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड बच्चा पार्टी, हियर आई बच्चा पार्टी, डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, ये भी करते चलो। काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर, द हीट ट्रांसफर, द हीट काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर, द हीट फ्रॉम अ हॉट गैस इज ट्रांसफर टू द वॉटर, ठीक है। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस द एंट्रोपी ऑफ वॉटर इज चेंज बाय, किसकी, वॉटर की, कितने से चेंज हुई, 3.56 किलो जूल पर केल्विन, एंड एंट्रोपी ऑफ हॉट गैस चेंज बाय दिस मच अमाउंट, ओके। द सराउंडिंग टेम्परेचर वॉज फाउंड टू बी 27 डिग्री सेंटीग्रेड, हमसे पूछ रहा है कि ये बताओ कि इरिवर्सिबिलिटी कितनी होगी, ये बताओ कि इरिवर्सिबिलिटी कितनी होगी। बच्चा पार्टी क्या करेंगे, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से लेंगे, हमने पढ़ रखा है क्या, गौइस डोला इक्वेशन, जो कि गाय जैसा है, ठीक है। डेल्टा एस क्या हो जाएगा बच्चा, डेल्टा एस क्या होगा, अरे 3.56 माइनस 1.54 मल्टीप्लाइड बाय 27, तो ये क्या हो जाएगा 300, मल्टीप्लाई करो आंसर निकालो, सिंपली पुट द वैल्यू, गेट द आंसर 636 आ जाएगा आंसर भी, अच्छे से 636 आ जाएगा, वेरी गुड राहुल 636। Here we go for next one. A new scale N of temperature is divided in such a way that the freezing point of ice is 100 degree N and the boiling point is 400 degree N. At what temperature both Celsius and new temperature scale will be same? ये new temperature scale और ये Celsius जो scale है हमारी temperature की, ये कौन से point पे same reading दिखाएंगी, ये पूछ रहा है आपसे, ठीक है ना। तो कैसे करते हैं बच्चा पार्टी, ये तो पता है आपको, बहुत अच्छे से बताया था मैंने, है ना। क्या लिखते हैं हम लोग, बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट लिखते कि ना लिखते भाई, तो बॉइलिंग पॉइंट बीपी माइनस, मान लेते हैं ये टेम्परेचर होगा टी, ठीक है, डिवाइडेड बाय, ये एन की बात कर रहे हैं, एन स्केल की, और यहां क्या लिखते हैं बेटा, बॉइलिंग पॉइंट माइनस फ्रीजिंग पॉइंट, बीपी माइनस एफपी, एफपी मतलब फ्रीजिंग पॉइंट बेटा, यहां पे क्या लिखेंगे, बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ये किसका, सेल्सियस का टेम्परेचर, वो टी मान रहे हैं जहां पे दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। यहां पे भी बीपी माइनस एफपी होगा, ये मान लो सेल्सियस का, ये मान लो एन का, ठीक, मान लिया, अब पुट कर दो वैल्यू, तो क्या मिलेगा आप बेटा, ये 400 माइनस टी डिवाइडेड बाय 400 माइनस 100 इज इक्वल टू, ये क्या मिलेगा बेटा,
ये तो 100 होता है, माइनस टी बीपी क्या होता है 100, फ्रीजिंग पॉइंट 0, रहने दो, टी ना निकल जाए यहां से आसानी से, टी कितना निकल जाए माइनस 50 पे आ जाएगा आंसर। आना जाए फिर माइनस 50 डिग्री सेंटीग्रेड आसानी से आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेट करना है, सिंपल कैलकुलेशन, बाकी कुछ ना। अब मैं समझ रहा हूं कि हाँ दिक्कत महसूस हो रही होगी आपको, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग रिलेशनशिप रिप्रेजेंट्स द चेंज ऑफ एंट्रोपी ऑफ द परफेक्ट गैस, इसमें से कौन से जो तीन चीजें हैं जो रिप्रेजेंट करती हैं चेंज इन एंट्रोपी, कौन कौन से? आप बोलोगे तो प्रूफ कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर याद होगा तो डायरेक्ट बता दो, ना याद हो तो कोई दिक्कत ही ना है। देखो पहला तो करता ही है सीवी डी टी बाई टी, दैट इज सीवी एल एन टी टू बाई टी वन प्लस आर एल एन ऑफ वी टू बाई वी वन, इसको इंटीग्रेट करोगे तो ना बन जाएगा इक्वेशन, कल ही बताया था ये। ये तो करता है कि ना करता, इंटीग्रेट करोगे तो बिल्कुल करता है भाई साहब ये। अब वन जिसमें नहीं है वो गायब कर दो, मतलब ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, एक ऑप्शन गया, एक ऑप्शन गया। और एक चीज मैंने पढ़ी है, एक चीज और पढ़ी है, क्या पढ़ी है बेटा? एक चीज अगर ये चौथी वाली जो देखें तो ये अगर इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, सीपी एल एन ऑफ पी टू बाई पी वन माइनस सीवी एल एन ऑफ वॉट बेटा वी टू बाई वी वन, तो ये तो कभी ना देखा, ये गलत है, बिल्कुल गलत है, राइट। ये अपोजिट होना चाहिए था, वो वॉल्यूम पॉजिटिव होना चाहिए था और प्रेशर निगेटिव होना चाहिए था, मतलब फोर तो हो ही नहीं सकता। तो बच्चा पार्टी फोर जिसमें होगा वो ऑप्शन नहीं होगा हमारा, इसमें है ये भी नहीं है, ये भी है इसमें भी है, मतलब इसमें नहीं है, ऑप्शन नंबर टू हो गया। आधी अधूरी इंफॉर्मेशन पे पूरा क्वेश्चन कैसे निकालते हैं उस चीज को देखो, बस मैं ये बोल रहा हूं। आधी अधूरी इंफॉर्मेशन बट स्टिल क्वेश्चन निकल जाएगा अगर निकालना चाहोगे। ये पता ही है सीपी एल एन टी टू बाई टी वन माइनस ये क्या हो जाएगा आर एल एन पी टू बाई पी वन, ये भी पढ़ रखा है आपने, नंबर टू तो होगा करेगा, नंबर थ्री तो पढ़ा ही है सीवी एल एन सीवी एल एन पी टू बाई पी वन प्लस सीपी एल एन वी टू बाई वी वन, ये तीनों है बेटा आंसर, है कि नहीं? बिल्कुल। फिगर शोज पीवी डायग्राम ऑफ एन आइडियल गैस द वर्क डन बाय द गैस इन द प्रोसेस ए बी सी डी ए, ए बी सी डी ए पे जो वर्क डन हुआ वो बताना है आपको। तो सिंपल सा क्या करेंगे बेटा, एरिया पकड़ेंगे इसका, क्या पकड़ेंगे, एरिया पकड़ लेंगे सर। तो बताओ एरिया पकड़ो, पकड़ो एरिया। ट्रेपेजियम दिख रहा है वो, अरे दिख रहा कि ना दिख रहा भाई साहब, दिख रहा। तो देखो हाफ ऑफ कौन सी साइड लोगे आप एरिया के लिए, ए बी प्लस सी डी ले लोगे, ए बी प्लस सी डी इंटू वॉट बेटा बी सी, इंटू वॉट बेटा बी सी, क्योंकि दोनों का हाइट सेम है, ए बी प्लस सी डी इंटू बी सी, बताओ आंसर कितना आ गया, कैलकुलेट करके बताओ। सो वन बाई टू वी प्लस ट्वाइस वी, ये वी है राइट, सी डी कितना है वी माइनस, अरे ए बी कितना हो जाएगा ट्वाइस बी माइनस बी, तो वी, और सी डी क्या हो जाएगा थ्राइस बी माइनस बी, तो क्या हो जाएगा ट्वाइस वी इंटू बी सी, बी सी कितना है बेटा पी, आंसर बताएं कितना है, आंसर हो जाएगा 1.5 पी वी। किसी को कोई डाउट होगा तो बोलो, नहीं डाउट, वन वन कैसे हो जाएगा यार सिमरनजीत, वन कैसे होगा, 0.5 कैसे ला लिया तुमने, V प्लस ट्वाइस भी थ्राइस भी होगा ना, देखो ध्यान से, वेरी गुड निंजा भाई, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट पर्टेनिंग टू क्लैपेरॉन इक्वेशन, कौन सा क्लासियस क्लैपेरॉन का इक्वेशन पढ़ी है उसके रिगार्डिंग, इट इज यूजफुल इन एस्टिमेटिंग प्रॉपर्टीज लाइक एंथैल्पी फ्रॉम अदर मेजरेबल प्रॉपर्टीज एट चेंज ऑफ फेज, इट कैन बी यूज टू फाइंड आउट लैटेंट हीट एट अ गिवन प्रेशर, इट इज डिराइव फ्रॉम द रिलेशनशिप डेल पी बाय डेल वी एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर इज इक्वल टू डेल एस बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट वॉल्यूम। तो चौथा वाला तो श्योर श्योर क्या है बेटा, चौथा वाला क्या है श्योर श्योर है गलत है, क्योंकि वो किससे डिराइव होता है, डेल पी बाय डेल वी, किससे डिराइव होता है बेटा, डेल पी बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट वॉल्यूम इज इक्वल टू व्हाट माय डियर, डेल एस बाय डेल वी एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, इससे डिराइव होता है। तो ये तो ना हो रहा, तीसरा जिसमें वो गलत है, ये लो गया ऑप्शन नंबर हो गया थर्ड, बात समझ गए। कॉम्पिटिशन मैथमेटिक्स दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि इन द मंथ ऑफ मे यू कैन एक्सपेक्ट कि हाँ हो पाएगा एग्जाम। द न्यू टेम्परेचर स्केल से डिग्री रो द बॉइलिंग एंड फ्रीजिंग पॉइंट्स ऑफ वाटर वन एटमोस्फियर इज व्हाट दिस मच एट वन पर्टिकुलर 100 डिग्री रो 300 डिग्री रो रिस्पेक्टिवली कोरिलेट स्केल विद सेंटीग्रेड स्केल द रीडिंग ऑफ 0 डिग्री रो
ऑन द सेंटीग्रेड स्केल विल बी माय डियर, ये क्या होगा? अभी आपने पढ़ा था कैसे रिलेट करते हैं, अभी आपको पढ़ाया है राइट, यस एंड नो माय डियर, तो क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे बच्चा पार्टी, यस एंड नो माय डियर, सी आप लिखेंगे पहला डिफरेंस कितने जीरो पे फाइंड आउट करना है, रो वाला लिखना ठीक है, माइनस व्हाट बेटा, माइनस कितने पे बॉइलिंग पॉइंट 300 पे, ओके डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय व्हाट बेटा, 100 माइनस 300, या ऐसा कर लो आप ठीक, अब यहां पे होगा 300 माइनस 100, यहां पे क्या होगा बच्चा पार्टी, वी हैव टू फाइंड आउट 100 माइनस टी, करेक्ट वो हमें फाइंड आउट करना है ना, 100 माइनस टी एंड डिवाइडेड बाय व्हाट बेटा 100, टी निकल आएगा आपका, बताओ कितना निकल आया टी, कितना है 150, कितना है 150, नंबर फोर 100 कैसे आएगा, 150 आएगा नंबर फोर, वेरी गुड, हीट रिजर्वर इज मेंटेन एट 97 डिग्री सेंटीग्रेड, द एम्बिएंट टेम्परेचर इज 27 डिग्री सेंटीग्रेड, अवेलेबिलिटी ऑफ हीट फ्रॉम रिजर्वर इज लिमिटेड टू, ये कर चुके हैं, ये क्वेश्चन कल किया था शायद, मेरे को लग रहा है किया था, क्या 75% आंसर आता है इसका, है ना, किया था, अरे सर सिंपली कुछ नहीं करना, 1 माइनस 300 डिवाइडेड बाय 1200 करोगे ये 75% आ जाएगा सर, क्योंकि ये 0.25% आता है, इसलिए ये कर चुके हैं हम कल। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मैक्सवेल रिलेशन इज इनकरेक्ट, इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है ये बताना है, हाँ कौन सा इनकरेक्ट है ये बताना है बच्चा पार्टी, डेल वी बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर राइट इज इक्वल टू व्हाट बेटा, माइनस डेल एस बाय डेल पी एट कॉन्स्टेंट, एट कॉन्स्टेंट व्हाट बेटा टेम्परेचर, ये माइनस ये किसके बराबर होता है, ये माइनस डेल एस बाय डेल पी एट कॉन्स्टेंट व्हाट बेटा वॉल्यूम और टेम्परेचर, इट इज एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर बेटा, यहां पे भी टेम्परेचर होगा, बस इसलिए वाला इनकरेक्ट है ठीक। नंबर फोर वेरी गुड अखिलेश, अखिलेश खड़ से, 100 किलो जूल पर सेकेंड ऑफ हीट इज ट्रांसफर फ्रॉम अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर हीट रिजर्वर मेंटेन एट 1000 डिग्री केल्विन ओके टू अ सिस्टम एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑफ 500 केल्विन, द टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग इज 300 केल्विन, द नेट लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी एज अ रिजल्ट ऑफ दिस हीट ट्रांसफर, माय डियर आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, इररिवर्सिबिलिटी, लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी इज नथिंग बट व्हाट माय डियर, यू हैव टू कैलकुलेट व्हाट, क्या कैलकुलेट करना है बेटा बोलो, डेल्टा इज यू कैन इजिली कैलकुलेट राइट, सो माय डियर इट शुड बी व्हाट आई इज इक्वल टू 300, क्यू कितना है बेटा 1000 ठीक है, 1/T2 लिख लो, T2 कितना है, T2 विल बी व्हाट माय डियर, कितना है 1000 टू 500 है ना शायद, 500 दिखा था कहीं, 500 1/ कितना, ये 300 करेक्ट, नो सॉरी 1000, आई वेरी सॉरी इट शुड बी 1000 नॉट 300, इट शुड बी 1000 माय डियर आंसर आ जाएगा, आंसर कितना आएगा बच्चा पार्टी, द आंसर विल बी 100 किलो जूल 300 किलो जूल पर सेकेंड, कितना आ जाएगा 300 किलो जूल पर सेकेंड, वेरी गुड। नंबर फोर, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, सिंपल सी चीजें हैं बस वही करना है, एन इंसुलेटेड रिजिड वेसल कंटेन्स अ मिक्सचर ऑफ फ्यूल एंड एयर, द मिक्सचर इज इग्नाइटेड बाय अ माइन्यूट स्पार्क, द कंटेंट्स ऑफ वेसल एक्सपीरियंस माय डियर, जो कंटेंट होगा वेसल में उसको क्या एक्सपीरियंस होगा, देखो इंसुलेटेड है पहली बात, एनर्जी अगर उसमें इंसुलेटेड है तो डेफिनेटली एनर्जी ना बाहर जाएगी ना बाहर से अंदर आएगी, पहली चीज तो ये, मतलब एनर्जी कॉन्स्टेंट रहेगी ये बात तय हो गई यहीं से, इंसुलेटेड बोला है तो अगर स्पार्क होगा तो आग लगेगी, जब आग लगेगी तो हीट ट्रांसफर होना चाहिए, लेकिन उसने बोला कि नहीं हीट इंसुलेटेड, तो इंसुलेटेड तो ना हीट अंदर आएगी ना हीट बाहर जाएगी, मतलब एनर्जी रिमेंस कॉन्स्टेंट लेकिन टेम्परेचर बढ़ेगा, इंक्रीज इन टेम्परेचर एंड प्रेशर बट नो चेंज, इंक्रीज इन टेम्परेचर एंड प्रेशर बट देर इज नो इंक्रीज इन एनर्जी राइट बट नो चेंज इन एनर्जी करेक्ट। नंबर फोर, धमाका होगा ना, फोर्थ वन बेटा, बट देर इज नो इंक्रीज आई रिपीट हरीश, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, गाइस डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, कंप्यूट एंड देन कंपेयर अवेलेबिलिटी ऑफ 1000 किलो जूल ऑफ हीट ट्रांसफर एट 3 डिफरेंट टेम्परेचर्स, बच्चा पार्टी ये कोई भी कर लेगा बहुत आसानी से कर लेगा, जिसमें ज्यादा डिफरेंस आएगा वही वही क्या हो जाएगा
आंसर हो जाएगा, राइट ना, यस और नो माय डियर, क्योंकि आपने देखा है व्हाट इज अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी किस पे डिपेंड करती है, बच्चा पार्टी कैन यू टेल मी, यस यस और नो, प्लीज टेल मी। सो आपने देखा है आप लिखते क्या हो, वन माइनस टी नॉट अपॉन टी इंटू क्यू लिखते हो, राइट। सो मैं बोल सकता हूं कि अवेलेबल जो एनर्जी है बेटा वो टी माइनस टी नॉट को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब अगर जिसका टी नॉट ये डिफरेंस ज्यादा होगा उसका अवेलेबल एनर्जी ज्यादा होगा, am I right? राइट ना। तो बच्चा पार्टी देखो 1000 डिग्री है, हाँ या ना, अरे है कि नहीं भाई, तो ये 1500 है, 1500 माइनस क्या किया आपने 400, तो ये आ गया 1100, ठीक है, ये कितना 800, ये 100। तो अब ये बताओ ए ग्रेटर देन बी ग्रेटर देन सी ना हुआ, बिल्कुल यही हुआ, नंबर वन करेक्ट होगा, राइट, नंबर वन करेक्ट होगा बच्चा पार्टी। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, फाइंड मैक्सिमम, चीजों को सिंप्लीफाई करना, अपना लॉजिक उस क्वेश्चन पे लगाना, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। अगर नहीं कर पाए तो लंका लगी, टाइम जाएगा या तो तुम्हारे नंबर जाएंगे, दो में से एक चीज जाएगी। फाइंड द मैक्सिमम वर्क ऑब्टेनेबल इफ रिवर्स हीट इंजन इज इंस्टॉल बिटवीन टू इनकंप्रेसिबल सब्सटेंस ऑफ इक्वल मासेस, इक्वल मासेस बोला 5 किलो वाले, ठीक है, स्पेसिफिक हीट 4.2 किलो जूल पर केजी केल्विन, विच आर एट 400 केल्विन एंड 900 केल्विन। क्या बोला है ये चीज, और दिमाग में बैठाइएगा क्या पूछा है, मैक्सिमम वर्क ऑब्टेनेबल। बच्चा पार्टी कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसकी केसेस मैंने स्पेशल केसेस कराए हैं आपको, राइट। आपको बताया था कि जब दो ब्लॉक के बीच में जब वो होगा इंस्टॉल होगा तो ये T1 T2 नहीं लेंगे, ये दोनों थर्मल इक्विलिब्रियम पे भी आएंगे बेटा, तब तक जब तक ये दोनों थर्मल इक्विलिब्रियम में नहीं आ जाएंगे तब तक हीट इंटरेक्शन होगा, वर्क डन बाहर निकलेगा। तो इस केस में मैंने बताया था TF आएगा, एक इक्विलिब्रियम टेम्परेचर आएगा जहां पे हीट ट्रांसफर बंद हो जाएगा, मतलब हीट इंटरेक्शन बंद तो वर्क डन आना बंद, तो TF बताया था T1 इंटू T2 होता है, ज्योमेट्रिक मीन याद आ रहा है, धुआं धुआं सा। तो बच्चा पार्टी TF क्या हो जाएगा, 4 × 36 मतलब 600 हो जाएगा, TF निकल गया मेरा। अगर TF निकल गया तो आपने फॉर्मूला पढ़ा है फिर W max is equal to, क्या पढ़ा है बेटा, क्या पढ़ा है, MC in bracket क्या होगा, T1 minus TF, अरे होगा कि नहीं होगा भाई, बिल्कुल होगा सर, T1 minus TF minus bracket में, अब क्या लिखेंगे, TF लिखेंगे T2 लिखेंगे, भाई TF इससे बड़ा रहेगा, हो गया, अब आंसर निकाल दो, MC आपके पास दिया हुआ है 5 × 4.2 इसकी वैल्यू दी है, करेक्ट, T1 आपके पास है, T2 आपके पास है, TF मैंने निकाल दिया, W max बता दो, W max 2100, हो गया, इतना सिंपल था, 2100 आएगा आंसर, 2100 विल बी द राइट आंसर, यस बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी किसका किसका आया, ईमानदारी से बता दो, अच्छा क्वेश्चन था ये। एक रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर का भी क्वेश्चन बनता है एंट्रोपी पे, आप याद हो तो, क्या हुआ सब शांत क्यों हो गए इतने, हमें कमेंट क्यों करना पड़ रहा है, हाँ आया कि नहीं आंसर, कि हवा नहीं लग रही, बच्चा पार्टी बी पास, चलो आगे, वंडरवॉल्स इक्वेशंस, स्टेट इज गिवन बाय पी प्लस ए बाई वी स्क्वायर माइनस वी माइनस बी इज इक्वल टू आर टी, द कॉन्स्टेंट बी इन इक्वेशन इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिक वॉल्यूम एट क्रिटिकल वीसी इज व्हाट बेटा, वीसी बाय 3 लिखवा के दिया वैल्यू मैंने आपको, बी इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, वीसी बाय 3 ये लिखवा के दिए वैल्यू एज इट इज बेटा, एज इट इज लिखवा के दी कि नहीं दी, अरे दी कि नहीं दी भाई साहब, बिल्कुल दी है, ठीक है आगे चलें, आगे चलें, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन माय डियर, चलते हैं आगे, ओके चलो बच्चा, एक कंप्रेस एयर कंप्रेसर आइसेंट्रोपिकली इन अ कंप्रेसर फ्रॉम 1 bar to 5 bar, ठीक है ओके, एंड देन गामा गिवन 1.4 एंड क्लीयरेंस वॉल्यूम इज गिवन, क्लीयरेंस वॉल्यूम दैट मींस इट इज अ वीसी बेटा, ये क्या है वीसी, 5% ऑफ स्वेप्ट वॉल्यूम, मतलब वीसी बाय वीएस आई कैन से इट्स नथिंग बट 0.05, सॉरी इट्स 0.05, करेक्ट ना, अरे यही तो होगा, यही होगा कि नहीं होगा भाई साहब, बिल्कुल यही होगा, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या है, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी पढ़ाया आपको 1 + c - c, वहां ये नहीं बताया जाएगा, पी हायर बाय पी लोअर रेस्ट टू पावर 1/n, n की वैल्यू देखो यही दी है 0.714, गामा की वैल्यू सॉरी 1/γ ले लेंगे, तो बच्चा पार्टी 1 + क्या हो रहा है पता नहीं, पैर थोड़ा सा खराब हो गया बेटा, ठीक है, हाइयर प्रेशर, हाइयर प्रेशर कितना 5 bar, ये 1 सर, रेस्ट टू पावर क्या लगाएंगे, रेस्ट टू पावर लगा दो 1/1.4, अब ये 1.4 0.714 होता होगा पक्का, इसीलिए ऑप्शन दिया है, दिमाग लगाना थोड़ा सा,
ये कैलकुलेट मत करना कि यार 1/4 कितना होगा, ये चीज दी है ना, मतलब ये यही है, इसी की वैल्यू दी है। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा, आंसर क्या आएगा 89.21%, मतलब ओके। बात समझ आई भाई सबको, आया समझ में? दिस क्वेश्चन शुड बी अटेम्प्टेड लास्ट कैलकुलेटेड कैलकुलेटिव वाला। बिल्कुल राहुल जी आपकी स्ट्रेटेजी बिल्कुल सही, बट एक बात याद रखिएगा लास्ट का लास्ट ही हो जाएगा, क्योंकि वहां पे मैं बता रहा हूं आपको, दो मिनट, मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि आपको ये मान के चलो आप, आपको 150 मिनट में 170 क्वेश्चन उड़ाने होंगे, 150 मिनट ढाई घंटे में 170 क्वेश्चन उड़ाने होंगे, ठीक है। चलो आगे, द मीन स्पेसिफिक हीट CPS सुपर हीटेड स्टीम इज एट 0.5 बार बिटवीन 300 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 400 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक, मीन स्पेसिफिक हीट, ओके, एंड दे हैव गिवन द वैल्यूज, H2 इज गिवन एट 300, H2 पैट गिवन दिस मच, ओके। तो बच्चा पार्टी आपको क्या निकालनी, मीन स्पेसिफिक हीट, ऐसी ऐसी टर्म्स आ रही हैं, हाँ जी बच्चा, तो क्या निकालेंगे बेटा, तो मैं आपको बता दूं HT2 - HT1 इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, CPS T2 - T1 होता है, ये ध्यान रखिएगा, ये फॉर्मूला टोटल हीट कंटेंट, एक्चुअली हीट कंटेंट का ही वो है MCP ΔT, राइट, बट यहाँ पे पर केजी है, m इज इक्वल टू 1 है, और ये टोटल हीट आपको पता ही है क्या रिप्रेजेंट करता है, क्या रिप्रेजेंट करता है, टोटल हीट कंटेंट इन अ सब्सटेंस, राइट। बच्चा पार्टी पुट द वैल्यू गेट द आंसर, देखो ये 400, ये 300, ये हमें फाइंड आउट करना है, HT2 आपको दिया हुआ है, HT1 भी दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है भाई साहब, नहीं सॉरी HT2 ये दिया, HT1 ये दिया, आंसर बता दो कितना आया, सिंपल से कितना आया बच्चा पार्टी, कितना आ रहा है 2.03, कितना आएगा 2.03, किसी कोई डाउट है, 160 क्वेश्चंस ना, आई एम नॉट गेटिंग, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, क्या 160 क्वेश्चन मींस व्हाट, लेट मी चेक, ओके इट इज डन। लंप ऑफ स्टील ऑफ मास 30 kg इज इनिशियली एट अ टेंपरेचर ऑफ 500 केल्विन, व्हाट इज द मैक्सिमम पॉसिबल वर्क दैट कैन बी एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम इट व्हेन द एंबिएंट टेंपरेचर इज 27, यू स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टील इज दिस मच। Now they are asking for how much maximum work that you can extract from it, right? Yes or no, bachcha party? Correct. So my dear, the formula is what? Formula is W max. That is nothing but what, my dear? U1 minus U0 minus T0 into what? S1 minus S0, right? And this S1 and minus S0 is nothing but what, my dear? What? Ahi bachcha party. It is what, my dear? Can you tell me? Ln of T1 by T0. It is nothing but what, beta? ln of T0 by T1, correct, right, or sorry, T1 by T0, I'm very sorry, it is T1 by T0, correct, you can get the answer, right, U1 आपके पास में है already, अरे U1 है कि नहीं है भाई साहब, अब नहीं है सर, वो भी नहीं है, तो देखो, U को क्या लिख सकते हो, MCV DT लिख सकते हो, तो MC common आ गया, ये हो जाएगा T1 minus T0, राइट माइनस टी नॉट एल एन ऑफ वॉट बेटा T1 by T0, करेक्ट, आंसर निकालो इसका कितना है, आपको ट्रिक्स दे दी है, आंसर निकालना है बच्चा पार्टी, नाउ टेल मी 701.28, कितना रहा आंसर 701.28, यस बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी, नहीं 170, लेट्स सी 170 है, जहां तक मेरा परसेप्शन ये है कि 170 क्वेश्चन आएगा आपको। द यूनिट ऑफ ए इन अ वंडरवॉल्स इक्वेशन फॉर 1 mole इज, द यूनिट ऑफ ए फॉर अ वंडरवॉल्स इक्वेशन फॉर 1 mole इज व्हाट बेटा, ए का यूनिट क्या होता है, जो अभी आपने देखा इक्वेशन, ए का यूनिट क्या होता है, क्या होता है बच्चा पार्टी, यस नो प्लीज टेल मी, क्या होगा, इट इज न्यूटन मीटर रेस्ट टू पावर 4, याद रखिएगा, ये डिराइव भी किया था हमने, ये डिराइव भी किया है हमने, फोर्थ वन कहां मार रहे हैं भाई साहब, इसका आंसर बताएं, इसका आंसर फोर्थ वन, राम भाई राम, वेरी गुड, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन बच्चा पार्टी, अखिलेश वेरी गुड, न्यूटन मीटर रेस्ट टू पावर 4
Specific heat ratio for gas is gamma. The change in internal energy of a mass of a gas at a constant pressure is P. Okay. When volume changes from V to twice V is what, my dear? When volume जब change हो जाएगा V से twice V, उस time पे बताना है change in internal energy. Change in internal energy बेटा. What it should be? Del U is equal to what? अरे भैया del U is equal to क्या ले सकते हो? MCV bracket में T2 minus T1 लिख देंगे सर. ठीक है. अब ये MCV, CV is equal to क्या होता है? R upon gamma minus 1. अरे होता कि ना होता भाई साहब? बिल्कुल होता है. यू कैन पुट इट राइट. यस और नो बच्चा पार्ट लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं माय डियर. अब मेरी बात देखो, डेल यू देखो, ये एम आर आगे जाएगा, ये एम आर टी टू. और अगर एम आर जो एम आर टी टू एम आर टी इज इक्वल टू क्या होता है? पी वी. सो मैं लिख दूंगा इसको वॉट बेटा? पी टू वी टू माइनस पी वन वी वन. अरे हाया ना, बोलो भाई, बोलो भाई. और डिवाइड बाय वॉट? गामा माइनस वन. लिख सकता हूं? नहीं लिख सकता. बिल्कुल लिख सकता हूं बेटा, बिल्कुल लिख सकता हूं. ठीक है. प्रेशर तो कांस्टेंट है, प्रेशर बाहर आ जाएगा. प्रेशर बाहर आ गया, गामा माइनस वन है, यहां आ जाएगा वी टू माइनस वी वन. तो बच्चा पार्टी वी टू आपको दिया हुआ है, वी टू इज ट्वाइस वी माइनस वी वी. तो ये हो जाएगा पीवी अपॉन गामा माइनस वन. करेक्ट. ये देखो ऑप्शन नंबर वन. ऑप्शन नंबर वन तुषार वारेकर, मोस्ट वेलकम माय डियर. वॉल्यूम इज नॉट कांस्टेंट ना, तो वेयर आई हैव टेकन द वॉल्यूम कांस्टेंट, राइट? आई होप यू गॉट दिस. बच्चा पार्टी आ गया कि नहीं आया? यस नो माय डियर, प्लीज टेल मी. ओके, कैन आई गो अहेड? ओके, सीवी यूज. ओके, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. द करेक्ट एक्सप्रेशन ऑफ द अवेलेबिलिटी फंक्शन फॉर केस ऑफ सॉलिड और लिक्विड विथ फाइनाइट मास. For solid or liquid, my dear, they are asking. Remember, हाँ, किसके लिए बोला गया? Solid और liquid के लिए. So it is nothing but what, बेटा? क्या होता है? U minus T naught S. ये तो आपको भी पता है. Number one is correct. Very good, Rahul. Rahul, very good. Here I go for next one. The ratio of a gas constant of oxygen and hydrogen will be. The ratio of a gas constant of oxygen and hydrogen will be what, my dear? गैस कॉन्स्टेंट ऑफ ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन, उन दोनों का रेशियो पूछ रहा है. हाँ जी बच्चा पार्टी, हाउ यू कैन कैलकुलेट? यस माय डियर, प्लीज टेल मी. क्या हो जाएगा? इट इज व्हाट? आर बाय बार आर बाय 32 बार आर बाय 18. कितना आएगा आंसर? बच्चा पार्टी यस प्लीज टेल मी. एच टू सॉरी 18 कैसे हो जाएगा भाई? हाइड्रोजन है तो दो होगा ना, राइट ना? कितना आ जाएगा आंसर? 1:16 ना? वेरी सिंपल, पता तो होगा. ये आंसर तो आना चाहिए सबको. देखो अखिलेश जी सेकंड मार रहे हैं. अखिलेश जी, इट्स नॉट सेकंड. अवेलेबल एनर्जी ऑफ अ सिस्टम इज अ फंक्शन ऑफ. किसका फंक्शन है अवेलेबल एनर्जी? हाँ जी बच्चा देखो, टोटल एनर्जी ऑफ सिस्टम है स्टेट ऑफ सिस्टम, करेक्ट? स्टेट ऑफ सराउंडिंग, दैट इज ऑल आर करेक्ट. ये तो मैंने आपको लिखवा के भी दिया हुआ है, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो. ठीक है, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट. ए सब्सटेंस हुज जूल थॉमसन कोफिशिएंट इज नेगेटिव इज थ्रॉटल्ड टू अ लोअर प्रेशर ड्यूरिंग दिस प्रोसेस विल बी व्हाट? एंट्रोपी क्या होगा माय डियर? नेगेटिव आ रहा है मतलब क्या है? हीटिंग है. तो क्या होगा? एंट्रोपी क्या होगा बेटा? द टेम्परेचर ऑफ द सब्सटेंस विल इंक्रीज ना. नेगेटिव आया म्यू, दैट मीन्स व्हाट? हीटिंग. पॉजिटिव आया म्यू, दैट मीन्स व्हाट? कूलिंग. बात समझ पा रहे हैं? वेरी गुड बच्चा पार्टी, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. देखो ध्यान से, द पीवी डायग्राम टू प्रोसेस एसीबी एंड एडीबी आर ड्रॉन एज शोन इन द गिवन डायग्राम फॉर पाथ एसीबी. इफ क्यू इज अ हीट गिवन टू द गैस दैट इज व्हाट 200 जूल, देन डब्ल्यू इज इक्वल टू 80 जूल. पाथ एडीबी इफ क्यू इज इक्वल टू 144 जूल, देन फाइंड वर्क डन. हमें क्या फाइंड आउट करना है बेटा? वर्क डन फाइंड आउट करना है. व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट? वर्क डन. दैट वी कैन इजीली डू. कर सकते कि नहीं कर सकते बच्चा पार्टी? प्लीज बताओ जल्दी से. कर सकते कि ना कर सकते? बिल्कुल कर सकते माय डियर. एसीबी और एडीबी के बीच में फाइंड आउट करना है, राइट? यस नो? सो माय डियर, एसीबी अगर मैं लिखूं, एसीबी पाथ पहले पकड़ूंगा, अगर एसीबी पाथ पकड़ता, ठीक है, एसीबी पाथ से अगर जाऊंगा तो मेरी इक्वेशन क्या मैं ऐसे लिख दूं? यूबी माइनस यूए, इंटरनल एनर्जी के चक्कर में लिख रहा हूं, ठीक है ना?
यू बी माइनस यू ए क्या लिख सकता हूं बेटा, क्यू ए सी बी माइनस डब्ल्यू ए सी बी, करेक्ट, ये चीज लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं बेटा। वैसे ही अगर मैं एडीबी के चक्कर में जाऊंगा, एडीबी के चक्कर में तो क्या लिखूंगा बेटा, एडीबी पाथ लिया ठीक है अभी, तो बेटा यू बी माइनस यू ए इज इक्वल टू क्या होगा, क्यू ए डी बी माइनस डब्ल्यू ए डी बी पाथ, बिकॉज ये दोनों पाथ फंक्शन है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे बेटा इक्वल, ये दोनों क्या हो जाएंगे डब्ल्यू क्यू ए सी बी माइनस डब्ल्यू ए सी बी, करेक्ट, डब्ल्यू ए सी बी याद रखिएगा, अच्छे से लिख देते हैं थोड़ा, ठीक है, इज इक्वल टू क्यू ए डी बी माइनस डब्ल्यू ए डी बी, बच्चा पार्टी ये क्या हो जाएगा, ये गिवन है, दैट इज व्हाट 200, राइट, क्या हो जाएगा बेटा 200 माइनस 180, 200 माइनस 80 सॉरी इज इक्वल टू 144 माइनस डब्ल्यू ए डी बी, आंसर निकल जाएगा आपका डब्ल्यू ए डी बी, 24 जूल आएगा आंसर, आंसर 24 जूल आ रहा है, यस अनो बेटा, बोलो आया कि नहीं, आया कि नहीं, प्रीतम पात्रा जी कोरोना बढ़ रहा हो, कुछ भी बढ़ रहा हो, थ्योरी भी पढ़नी पड़ेगी, थ्योरी क्वेश्चन भी मैं बता रहा हूँ, थ्योरी क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कर लेना, ऐसे नहीं हवा में, अगर सिलेक्शन चाहते हो श्योर शॉट तो भैया सब कुछ पढ़ के जाओ, कुछ भी ऐसा मत करना, मैं बता रहा हूं आपको, ये नहीं आएगा वो नहीं आएगा, फालतू वाले पटड़े जो लोग बोलते हैं, मैं नहीं बोलता, मैं पहले बता दूं, सिलेक्शन लेना है सब कुछ पढ़ के जाओ ना यार, अब बोलते हो कि शादी है तो खाना सब कुछ बनवा दो पापा हमारी शादी में, क्यों, अरे फिर दाल चावल ही बनवा लो कहे शादी में, तो वही बोल रहा हूं कि नौकरी शादी से कम नहीं है, शादी का लाइसेंस वहीं से मिलता है नौकरी से, सुन लो इस बात को, ए रेफ्रिजरेटिंग मशीन वर्किंग ऑन रिवर्स कार्नोट साइकिल टेक्स 2 किलोवाट ऑफ हीट फ्रॉम सिस्टम व्हाइल वर्किंग बिटवीन टेम्परेचर 300 केल्विन एंड 200 केल्विन सीओपी एंड पावर कंज्यूम, सीओपी कौन सी रेफ्रिजरेटिंग मशीन है, तो टेम्परेचर लोअर वाला ऊपर लाओ, नीचे क्या जाएगा 300 माइनस 200 क्या आ गया बेटा, ये आ गया सीओपी 2, ठीक, सीओपी आया 2, ठीक है ना, मशीन रिवर्स कार्नोट साइकिल टेक्स 2 किलोवाट ऑफ हीट, 2 किलोवाट ऑफ हीट रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कितना आ जाएगा 2 डिवाइडेड बाय डब्ल्यू, डब्ल्यू कितना है 1, 2 वाला आंसर हो गया। सी हाँ, ये क्लासेस खत्म है, मैं ये नहीं बोलूंगा कि मेरी क्लास में सब छप जाएगा भाई साहब, मैं गारंटी कभी नहीं लूंगा, और इस अगर आप इस होप से आते हैं आप तो मैं बिल्कुल आपको अंधेरे में नहीं रखूंगा यार, मैं प्रैक्टिस करा रहा हूं, गारंटी थोड़ी कि मेरे इससे ही आ जाएगा, पता चला कि आज नहीं आया कल चल के आप फिर अनसर्ट बकोगे, तो मैं बिल्कुल नहीं बोलूंगा उस चीज को, हाँ लेकिन ये है फायदा होगा इससे आपको। एनएमडीसी यस विशाल, विशाल चौधरी यस माय डियर विशाल, आई एग्री टू यू यस इट इज सफिशियंट फॉर एनएमडीसी एज वेल, सिंगल फिक्स पॉइंट टेम्परेचर स्केल इज बेस्ड ऑन वाटर, किस पे बेस्ड है, सिंगल पॉइंट रेफरेंस स्केल दैट इज व्हाट माय डियर केल्विन, ठीक है ना, इट इज नथिंग बट ट्रिपल पॉइंट स्केल, 1 केल्विन इज इक्वल टू व्हाट बेटा 1/273.16 पार्ट ऑफ व्हाट बेटा, ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर, ये भी याद रखना, ये भी तो, ये तो सबको पता है, बच्चे को आपको भी पता होगी ऐसी आशा करता हूं, थर्ड वन वेरी गुड, थर्ड वन मार दो ट्रिपल पॉइंट, वेरी गुड, क्लियर हो जाएगा, डिपेंड करता है आप कैसे पढ़ते हो, 30 ओम रेजिस्टर कैरिंग कांस्टेंट करंट ऑफ 1 एम्पीयर एस्केप्ड एट कांस्टेंट टेंपरेचर ऑफ 27 डिग्री सेंटीग्रेड बाय अ स्ट्रीम ऑफ कूलिंग वाटर, ठीक, व्हाट विल बी द रेट ऑफ चेंज ऑफ एंट्रोपी ऑफ द यूनिवर्स, आपसे क्या पूछ लिया, जो रेट ऑफ चेंज ऑफ होगा किसका, यूनिवर्स की एंट्रोपी का, वो बताओ, हाँ जी बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी, यार एक तो ये ना हमारा ये भी खराब हो गया है, सब बदलवाना पड़ेगा लग रहा है, चल ही नहीं रहे बताओ, हाँ जी बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी क्या आएगा, क्या आएगा आंसर, आंसर बताओ जल्दी से, Q इज इक्वल टू क्या होता है, आई स्क्वायर इंटू आर लिखोगे, अरे Q इज इक्वल टू क्या होता है, ये तो पढ़ा ही हो आप, आई स्क्वायर आर क्या निकल जाएगा, Q निकल जाएगा, अरे निकल जाएगा क्या, निकल जाएगा कितना आएगा बेटा 30 वाट, 1 इंटू 30 30 वाट आ गया, Q अगर आ गया वो निकल जाएगा आपका, क्या क्या निकल जाएगा बेटा, अरे भैया T कितना दिया है 300 हो गया, 30/300 कर दो, 30/300 मतलब 0.1 के लगभग आ गया, ये
राइट ना। अब कुछ लोग जूल पर केल्विन मार देते हैं, पता तो होता नहीं है, आई स्क्वायर इंटू आर वो वाट में आएगा, ध्यान रखना। ठीक, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन, चलते हैं आगे। विच अमंग द फॉलोइंग इज द करेक्ट एक्सप्रेशन फॉर डिफरेंशियल चेंज इन एंथैल्पी एंड इंटरनल एनर्जी। बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट, कौन सा होगा? अगेन देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम दिस, हाँ बताएं। रुको जरा थोड़ा सा, हम इसको अच्छे से लगाएं। हाँ जी बच्चा पार्टी, प्लीज टेल मी व्हाट शुड बी द आंसर फॉर दिस वन। पढ़ा है आपने डी यू इज इक्वल टू, मैंने पहले ही बताया था क्या हो जाएगा, सीवी डी टी, फिर बाद में हम लोग क्या पुट करते हैं डी एच की वैल्यू, टी इंटू डेल पी बाय डेल टी माइनस, ये करा नहीं आपने अभी। नंबर थ्री, फोर कैसे, वन कैसे हो जाएगा भाई साहब? अच्छा आपसे क्या पूछा है, एक्सप्रेशन फॉर डिफरेंशियल चेंज इन एंथैल्पी एंड इंटरनल एनर्जी। बच्चा पार्टी, तो फिर कौन सा होगा? वन एंड थ्री होगा। नहीं होगा वन एंड थ्री, ठीक है, इट शुड बी व्हाट, वीडीपी, करेक्ट। ये यार प्लस होना चाहिए था ना, लेकिन डी यही होगा, डी इज इक्वल टू सीवी डी टी प्लस टी इंटू डेल पी बाय डेल टी कॉन्स्टेंट वॉल्यूम माइनस पी डी वी, राइट। बच्चा पार्टी कुछ गलत हो रहा है क्या? फोर्थ वन, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। इन अ पॉलीट्रॉपिक एक्सपेंशन प्रोसेस द रेशियो ऑफ फाइनल वॉल्यूम टू इनिशियल वॉल्यूम इज टू एंड रेशियो ऑफ फाइनल टेम्परेचर टू इनिशियल टेम्परेचर इज 1/2, देन पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स ऑफ एक्सपेंशन। बच्चा पार्टी एन का फॉर्मूला आपको बताया था मैंने ln के फॉर्म में, याद आ रहा हो धुआं धुआं सा, तो क्या बताया था बच्चा? एन इज इक्वल टू वॉट माई डियर? हाँ एन इज इक्वल टू बताया था 1 log of what? माई डियर log of t2 by t1 divided by log of v1 by v2, put the value, get the answer, n कितना है देख लो, n कितना आएगा बेटा? 2 आएगा, कितना आएगा? 2 आएगा, ठीक। Can I go for next one? चलें आगे, बच्चा पार्टी here I go. 10 kg solid 373 kelvin with specific heat of this immerse in 40 kg of 293 kelvin liquid with a specific heat of this temperature after a long time. The temperature after a long time if container is insulated. आपसे पूछ रहा है कि after a very long time what should be the temperature? Temperature calculate करने बोल रहा है. That's very good. अब देखो क्या हुआ है, एक तरह से देखा जाए तो दोनों की जो लिक्विड है वो मिक्स हुए हैं बेटा, है ना, सॉलिड को है, सॉलिड को लिक्विड में डाल दिया गया, तो पूछ रहा आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम व्हाट शुड बी द टेम्परेचर। तो बच्चा पार्टी आपने पढ़ा हुआ है, इसमें क्या पढ़ा हुआ है, टी एफ इज इक्वल टू क्या पढ़ा है, m1 c1 t1 plus m2 c2 पढ़ा है ये एंट्रोपी में, m1 c1 plus m2 c2। फिर मैंने केसेस कराए थे अगर m1 और cm इक्वल हो गया तो फिर क्या होता है, c1 इक्वल हो गया तो क्या होता है, राइट। बच्चा पार्टी पुट द वैल्यू गेट द आंसर, तो टी एफ आपका यहां से निकल कर आ जाएगा 297, मतलब 296 आएगा, 297 आंसर हो जाएगा। ये फॉर्मूला यूज करना है, ये एंट्रोपी के फॉर्मूले पूरे पढ़ाए आपने, देखा होगा एडियाबेटिक मिक्सिंग ऑफ टू, देखा है ना लिक्विड्स में, वो उसी वहीं से निकलेगा ये फॉर्मूला। चले आगे, हियर आई गो, द लॉस ऑफ अवेलेबल एनर्जी एसोसिएटेड विद द ट्रांसफर ऑफ 1000 किलो जूल ऑफ हीट फ्रॉम अ कांस्टेंट टेम्परेचर 600 केल्विन टू 400 केल्विन व्हेन द एनवायरनमेंट टेम्परेचर, ये आप आसानी से कर लोगे, आई इज इक्वल टू व्हाट, टी नॉट इनटू डेल्टा एस। इसका आंसर मैंने बताता, ये होमवर्क देख लेना। आइडियल गैस एक्सप्रेशन टी इज इक्वल टू डेल एस अपॉन डेल टी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर माइनस टी इंटू डेल एस बाई डेल टी इज इक्वल टू, बेटा ये आप कर चुके हैं ना, हम लोग अभी कर चुके हैं इसको, सी टी माइनस सी वन, ये रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज टू डिटरमाइन, इसका आंसर क्या होगा बेटा, आर। विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज टू डिटरमाइन द वेरिएशन ऑफ सैचुरेशन प्रेशर एंड टेम्परेचर अलॉन्ग फेस बाउंड्रीज, बेटा क्या बोल रहा है, विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज टू डिटरमाइन वेरिएशन ऑफ सैचुरेशन प्रेशर विथ टेम्परेचर अलॉन्ग फेस चेंज, बेटा एक ही चीज आएगी काम। बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट, हाजी इट इज व्हाट बेटा, क्लॉसियस क्लैपेरॉन, ठीक है। थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स इज व्हाट माय डियर, एस्टैब्लिश कंसेप्ट ऑफ टेम्परेचर डिफाइंस एब्सोल्यूट जीरो ऑफ एंट्रोपी, राइट। बच्चा पार्टी कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? इट इज वॉट बेटा, इट इज नथिंग बट डिफाइंस एब्सोल्यूट जीरो एंट्रोपी, करेक्ट। यस और नो बच्चा पार्टी,
yes or no. Okay, so here we go. That is this one, last question but not least. Closed system volume 1 meter cube to 2 meter cube and heat addition is 200 kilojoule. The change in internal energy given the pressure volume relation as P is equal to 100 V kilopascal, where V is volume. So, yahan se aap W calculate kar lenge beta. Kahan se kahan ho raha hai? 1 se 2. Kya calculate karenge? PdV. So, right? So P ki value kya dalenge? 1000 V into what beta? dV ke saath. Kya jayega answer? Iska answer jab main final answer batata hun, dW aapka kitna jayega beta? Kitna jayega? क्या है 1000 क्या है किलो पास्कल, पास्कल में कर लो 10^3 से मल्टीप्लाई कर दो तो बच्चा पार्टी जब आंसर आएगा आपका तो आंसर मैं बता रहा हूं 1500 किलो जूल आएगा. ठीक है, क्यू आपको दिया हुआ है, क्यू 2000 है तो डीयू क्या हो जाएगा 2000 दिया हुआ है ना, 2000 माइनस 1500 कितना आ जाएगा बेटा 500. सो बच्चा पार्टी हियर वी हैव फिनिश अनदर 70 क्वेश्चन फॉर थर्मो टीडी पार्ट 2 ओवर. टुमारो टॉपिक टुमारो माय डियर, आने वाले कल में हम क्या करेंगे आईसी पार्ट वन, आईसी इंजन का पार्ट वन करेंगे कल. ठीक है बच्चा पार्टी, एनी क्वेरीज प्लीज सेंड योर क्वेरीज ऑन दिस राइट. ओके इस पे बिल्कुल वो कर दीजिएगा पिंग सो दैट यू कैन गेट ईच एंड एवरी पीडीएफ राइट. पीडीएफ तो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, देयर इज नो इश्यू, बट योर क्वेरीज आर मोस्ट वेलकम. आप अपनी क्वेरीज भेज सकते हैं उस तक. ठीक है ओके 500 आ रहा है ना, 500 तो आ ही रहेगा ये. वेरी गुड अखिलेश. सो बच्चा पार्टी ये था, नाउ यू कैन टेल मी. सो बच्चा पार्टी कैन वी लीव ना, कैन वी लीव, 70 क्वेश्चन ओवर. हाँ जी बच्चा बोले, कोई डाउट्स हैं तो प्लीज बोले, या कोई सजेशन है आपका तो बोले, बोलने के बिल्कुल आजादी है आपको. ठीक है मैं पहले ही बोल रहा हूं कि अगर आप कोई भी कोर्सेस लोगे बेटा पास को छोड़ के तो मेरा कोड यूज कर लेना, 20% ऑफ मिल जाएगा. ठीक है धीरज डी. हो जाएगा कंपटीशन मैथमेटिक्स, कंपटीशन मैथमेटिक्स बोल तो दिया है. शांति नड्डा जी पिंग कर लीजिएगा आप. ठीक है और कोई, और कोई बोले जल्दी बोले. और आपके लिए बहुत जल्दी एक नया सरप्राइज लेकर आने वाला हूं जो कहीं नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा. डेफिनेटली आने वाले दिनों में देखते जाइए, बस काम चल रहा है उस पर थोड़ा. आने वाले दिनों में आप कुछ सरप्राइजिंग महसूस करेंगे, कुछ ना कुछ नया होगा यहां पर इस प्लेटफॉर्म पर, आप देखते जाइए. और ये नहीं बोल रहा हूं जल्दी करूंगा, मतलब जल्दी करूंगा. ठीक है मैंने आज तक कभी नहीं बोला सरप्राइज सरप्राइज, है ना, लेकिन बता रहा हूं होगा. ओके सो बच्चा पार्टी थैंक यू सो मच, विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. टेक केयर, बाय बाय, शब्बा खैर, आदाब, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, राम राम. बच्चा पार्टी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सब तक के लिए जय हिंद, जय मां भारती, वंदे मातरम.